और टाइम है, जल्दी करो। आप तो वीडियो भी करो।
Assalamu alaikum and good afternoon, everyone. We shall be just shortly starting meeting in a couple of more minutes, just waiting for others to join, and then we'll proceed towards the orientation altogether. Thanks for your patience. Okay, Bismillah Rahman Rahim. My name is Bakar Hussain and I'm the director of Olevels Virtual School. We're going to start our meeting and hopefully the rest of the participants will join while we are in the meeting so that we don't waste attendees' time. And let's proceed towards our today presentation. First of all, we'd like to welcome all of you to joining and thank you very much for sparing your time for understanding and knowing more about the Olevels Virtual School and its different programs. So before we start and go ahead, which many of you are aware, but maybe a couple of guys may not be aware of that, what is IGCSE and Advanced Level A's and A Levels? So IGCSE stands for Cambridge Upper Secondary International Journal Certificate in Secondary Education. Well, A Levels stand for Advanced Level. So IGCSE is basically equivalent to the grade 10. Well, Advanced Level is equal to the grade 12, which is equivalent in the British education, made by Cambridge, by Edexcel Board, and in UK itself, and it's recognized all over the world. We will be having a question answer session at the end of the presentation, so feel free, if you want to have any question during the lecture, or maybe at the end of the, this presentation as well. Cambridge IGCSE is having about 70 subjects and it's mostly suitable for students of age 14 to 16. But it's very important to know that there is no age restriction. They recommend that the student should be having an age 14 to 16, but in general, there is no age restrictions. Every year, about 8 million people, appear all over the world for these exams. And they are one of the big and good thing is about that. It's having a choice of about 70 subjects. Like students can get any combination of those subjects, depending upon their career path and where they like to go in their life. Like if they want to go engineering, medicine, or they want to join in terms of arts, or they like to go in any field. So there are 70 subjects in IGCSE through which the student can choose any combination. It's like trusted and tried, and that's recognized all over the world and everywhere in the world. No one can challenge this qualification. That's the IGCSE. Most important thing which I will request and like to tell you about is that minimum subject required to pass O levels or IGCSE is 5. So I'm again repeating that. The minimum subjects to pass O levels and IGCSE is 5 subjects, in which maths and English are mandatory, while the rest of subjects depends upon your choice. Back in Pakistan, in Gulf, in UAE, in Saudi Arabia, in Oman, in UK itself, in Sweden and Norway, in Australia, a few schools are also following, and in New Zealand. Every country is having their own requirement, but wherever you go, if you have 5 subject pass, you will be considered equal to the grade 10. So that's one of the major thing that we are following at our school as well. So minimum subjects to pass the IGCSE or O levels are 5 subjects, in which maths and English are the mandatory. Well, now let's move towards the A levels. As I told you, there are A levels stand for advanced levels. So if we divide A levels into 2 portions, you will find A's level and you will also find A level. So A's levels is basically grade 11 and A level is basically grade 12. So there is 2 different systems. One is the year system, and other one is the grade system. We are following the grade system, that means grade 11 mean 11, and grade A mean the grade 12, which is in years grade 13 and in years is grade 12, because years is one year ahead of the grades. So the world's most popular international qualification from Cambridge, it's recommended for age 16 to 20.
But again, there is no age restriction. They just recommend. There are a lot of examples that you will find in around you. One of the very star girls, Sitara Baruj Akbar, she passed the O-levels at the age of 9. And Rai Manzoor Haris, who passed the O-levels also at the age of 9. And similarly, Muhammad Shavid bin Wakar, he passed the O-levels at the age of 10 also. So there are a lot of students you will find around the world who can pass even before their normal age of the school. So that shows that there is a great capability and there is a great chance that gifted students can pass their IGCSE and O level even well before their age because of their talent and because of their qualification. So when we say about the A levels again. To pass, there are 70 different subjects which you can take according to your choice. Anyone can, go with the, if they want to go for medicine, they can choose biology. They can want to go for computer sciences. They can take computer science and mathematics. Similarly, so minimum subjects to pass the A levels after passing the O levels is 2. And the admission eligibility for A levels is, maybe many of you are not aware of that, O-levels are normally the requirement for the A-levels, but even the matric pass students can also do the A-levels. For those, we have a crash program to prepare so that they are aware of that, but they can even join the A-levels program too. Okay, so how the exam and the schedule and center happens, where if the students are studying O-levels and A-levels throughout the world, there are two main ways the assessments and exams are taken. By the Cambridge. There one is the approved schools of Cambridge, and second is the British Council. So respective country, the British Council will conduct the exams and they will design the and appoint the different centers that are located for the exams. And the second question is how the exams are happening and what is the frequency of the exams. So every year in May and June and October and November, the exams are happening by the British Council, and students can register and enroll directly with them, and they can get their exams done. So that means if you want to apply, even appear in one subject, two subjects, three subjects, you can do it. And as I told you, there are 5 subjects to pass the O-levels and IGCSE. Even if you pass one subject, you are passing 20% of your O-levels or IGCSE. So the third thing is, there is no pass and fail criteria. They are having grading starting from A to G. For them, A, B, C, D, E, F, G is the passing criteria. If you have a grade between A to G, you will be considered, student will be considered as pass. So there is no pass and fail, and God forbid if someone is not getting a good results, they will say ungraded. And you can always repeat to improve your grades. So there is no pass and fail combination, which is one of the best thing in the Cambridge. Okay, the next one is university recognition. All over the world, O-levels and A-levels and IGCSE are accepted as the first class opportunity to join any university in the world, whether it's Canada, it's UK, it's the UAE, Pakistan, Australia, Saudi Arabia, wherever you go in the world, all the universities recognize A-levels and O-levels as a very prestigious certificate to join the university education. So that's one of the major, benefit of having Cambridge Assessment International Education. Now, the other common thing is the Cambridge O-levels. We heard about IGCSE and O-levels. They both are same. Cambridge O-levels are mainly designed for the local requirement of the country. For example, in Pakistan, students will study Pakistan studies and Urdu and Islamiyat. While in Arab countries, they study Arabic and the other stuff. So that's more lenient towards the local education. And also, they are having about 40 subjects, while the IGCSE having 70 subjects. And same age criteria, typically 14 to 16. And again, there is a requirement of the 5 subjects. A major difference is the O-levels and IGCSE. IGCSE having 70 subjects, O-levels is 40 subjects. And IGCSE is a little easier than the O-levels because it's been designed for those students whose first language is not English, like their second language is English. So that's why IGCSE is more preferable and recommended. Okay, so as I told you, all the universities recognize all the Cambridge educations. So I'm just leaving to the next slide. Okay, let's move towards the O-levels virtual school. How we started and how we can help to get those both education, O-levels, IGCSE, and
A-levels. We are registered in London as Olevels Virtual School Limited. We are a private company providing education services for the London. Our head office in London, but our operation running through UAE, Dubai, and having our one operation in Pakistan as well. Our locations, alhamdulillah, we have students about 12 countries now. We have in Pakistan, we have UAE, Oman, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, approximately all the Gulf students, including Australia, Canada, and Turkey also. So that's having a purely international presentation, and our students and our operations, the teachers working around the world to help our educators. Okay, what are our objectives? Basically, why we start this school and what is the main purpose of this school is to provide affordable British education worldwide, flexibility and fast track completion. So we have an opportunity, the student even can pass their O-levels in 1 year. So if they are eligible, we assess them, and if they're good enough, they can pass their O-level in 1 year. So that means it's flexible, you can study at any time, and you are fast track, I mean 1 year they can complete their O-levels as well. And it's also the alternative solution, traditional schooling. In traditional schooling, a bus or a van is picking the student, go to school, and it takes a lot of time to, you know, move on that too. And similarly, there are many students who are very gifted. Maybe they're talented, so they can always, you know, they have more. Am I good to speak in English, or do you want me to speak in Urdu? It's fine to speak in English? Yeah, it's fine to speak in English, but I don't believe all the parents might be speaking English also. Okay, so let's turn into Urdu. It looks like maybe Urdu is more beneficial. So, तो हमारा जो ये school open करने का plan था, वो इसलिए था कि हमारे जो students हैं, एक उनको affordable British education मिले, उनको flexibility मिले, और उनकी जो extra cost traditional school में आ रही होती है, और जो wastage of time हो रहा होता है, बहुत सारे बच्चे बहुत sharp और intelligent होते हैं, but they have to still go through with the they still have to go through with the you know traditional four steps pe karna padta hai lekin agar aap age brackets ko cross kar le to aap apna o levels aur a levels pe kar sakte hain aaj ka jo daur hai wo entrepreneurship ka daur hai iska matlab hai log ab bacche apna kaam karte hain mostly skills karke to wo saath pad bhi rahe hote hain aur saath mostly skills pe bhi kaam kar rahe hote hain to is platform mein ye ek bahut badi opportunity milti hai ki students jo hai wo flexibly apna pad bhi sake और अगर वो अपने कोई करियर परस्यू करना चाहते हैं यंग एज में तो करियर भी परस्यू कर सकते हैं या अदर स्किल्स भी वो लेके जा सकते हैं तो ये हमारा एक ऑब्जेक्टिव था स्टार्ट करने का स्कूल का जस्ट वन सेकेंड ओके ओके सो व्हाट प्रोग्राम्स एक्चुअली वी आर ऑफरिंग हमारे पास जो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हैं हमारे पास इंडिविजुअल सो हमने दो तरह के स्टूडेंट्स के कैटर किया है एक वो स्टूडेंट्स जो प्योरली हमारे साथ जो है वो ओ लेवल वर्चुअल स्कूल के साथ हैं और कुछ स्टूडेंट्स वो हैं जो कि बेसिकली स्कूल वो जो कि स्कूल्स में भी पढ़ रहे हैं सो हमारा जो पहला प्रोग्राम स्टार्ट होता है वो IGCSE ओ लेवल्स और ए लेवल्स इंडिविजुअल कोर्सेज हैं यानी आप किसी एक कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं जैसे मैंने बताया कि आप एक एक कोर्स करके भी पढ़ सकते हैं आप दो दो कोर्स करके पढ़ सकते हैं इट्स ऑल टू योर ओन पे ये वो बच्चे हैं जो अपना पेस वो डिजाइन करते हैं सेकेंड जो हमारा प्योरली स्टार्ट होता है हमारा इनटेक स्टार्ट होता है फ्रॉम प्री ओ लेवल्स एंड IGCSE प्री ओ लेवल्स एंड IGCSE वो यंगस्टर्स बच्चे हैं जिन्होंने एटलीस्ट ग्रेड फाइव पास किया हुआ हो ऑल्दो कि हमारे पास ए रिस्ट्रिक्शन नहीं है बट वी रिकमेंड कि ग्रेड फाइव पास किया हुआ दे आर गुड इन इंग्लिश राइटिंग एंड स्पीकिंग एंड एंड रीडिंग ऑफ द इंग्लिश इफ दे आर गुड इनफ वो प्री ओ लेवल्स एंड IGCSE में पढ़ते हैं वो एक साल से छः महीने हमारा एक बैच होता है वो जनवरी से जून तक चलता है और एक बैच हमारा जो है वो चलता है हमारा अगस्त से लेके नेक्स्ट ईयर मई जून तक तो दोनों इनटेक्स हम लेते हैं जनवरी और अगस्त में इनमें से जो जनवरी में बच्चे होते हैं वो प्री ओ लेवल्स जब पढ़ लेते हैं सो दे बेसिकली ये उनका क्रैश कोर्स उनको प्रिपेयर किया जाता है जिनको डिफरेंट बैकग्राउंड से आ रहे होते हैं कि वो हमारा मेन प्रोग्राम जो ओ लेवल्स या जिससे उसको ज्वाइन कर सकें तो फॉर एग्जाम्पल अगर किसी ने प्री ओ लेवल और IGCSE हमसे कम्प्लीट कर लिया और दे आर ऑलरेडी केपेबल इनफ तो हमारे ये तीन डिफरेंट प्रोग्राम्स को ज्वाइन कर सकते हैं एक IGCSE ओ लेवल टू ईयर प्रोग्राम है एक IGCSE ओ लेवल्स GCSE इंटरनेशनल 1.5 ईयर प्रोग्राम है और एक हमारा तीसरा प्रोग्राम है IGCSE ओ लेवल 1 ईयर फास्ट ट्रैक प्रोग्राम जो कि एक साल में कर सकते हैं ये डिपेंड करता है कि किस एज ब्रैकेट में व्हाट इज द बैकग्राउंड ऑफ स्टूडेंट हमारी एडमिशन टीम एक्सेस करती है और फिर रिकमेंड करती है कि कौन सा प्रोग्राम सुटेबल जो नेक्स्ट पॉइंट पे होता है आफ्टर कंप्लीटिंग ऑफ द ओ लेवल्स बच्चे हमारे साथ एज लेवल ज्वाइन करते हैं जो कि ग्रेड 12 है जिनकी क्लासेस भी हमारी रेगुलरली चल रही हैं उनका भी हमारा जो इनटेक होता है एक जनवरी में होता है जो कि क्रैश प्रोग्राम है वो बच्चे जिन्होंने मैट्रिक किया हुआ होता है ताकि उनको कंप्लीट करवा के उनकी बेस बनाई जाए
और रेगुलर प्रोग्राम हमारा अगस्त के अंदर जो है वो स्टार्ट होता है। सिमिलरली जो लास्ट स्टेप है दैट इज अवर यूनिवर्सिटी प्लेसमेंट। हमारे तकरीबन 40 इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज के साथ पार्टनरशिप है और हमारे बच्चे जो बेसिकली हमसे ओ लेवल्स फिर ए लेवल्स करेंगे उसके बाद हम उनको रिकमेंड करते हैं कि वो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज में पढ़ें। देखिए एवरीवन नोज दैट ओ लेवल्स वेयर एवर इज इट्स क्वाइट कॉस्टली इन द गल्फ आल्सो एंड आल्सो इन डिफरेंट यू नो कंट्रीज एज वेल। सो वी रिकमेंड दैट व्हेन दे कम टू द अफोर्डेबल एजुकेशन द मनी दे सेव ड्यूरिंग देयर ओ एंड ए लेवल दे कैन पुट इट टुगेदर एंड गेट द हायर यूनिवर्सिटी स्टडीज अब्रॉड और एनी वेयर इन द वर्ल्ड जहाँ भी वो जाना चाहे। तो हमारे पास जो है वो तकरीबन 40 यूनिवर्सिटीज के पार्टनरशिप है। तो हमारे पास जो बच्चा आता है प्री नाइन से आया और वो यूनिवर्सिटी तक उसके पास सारा सोल्यूशन अवेलेबल है, यानी उसे कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। दे कैन गेट एडमिशन एनी वेयर इन द वर्ल्ड थ्रू आवर कंसल्टेंसी सर्विसेज एज वेल। एट द लास्ट हमारे ट्यूटर्स हैं, ओवीएस ट्यूटर्स हैं। अगर किसी को इंडिविजुअल रिक्वायरमेंट है, हर बच्चे के एक अपना होता है, सो हमारे अपने कैम्ब्रिज सर्टिफाइड टीचर्स जो हैं वो अवेलेबल होते हैं कि उनको सपोर्ट कर सके इंडिविजुअल कैपेसिटी ऑल्सो। सो वी ट्राई टू कैटर कि जितनी भी एक स्टूडेंट को एजुकेशनल रिक्वायरमेंट हो सकती है फास्टेंट लीज एंड अफोर्डेबल प्रोग्राम में वो हम ये सर्विसेज प्रोवाइड करें। सो इट्स वेरी ट्रूली टू हमारे जो फाइव स्टेप कोर्स है या फाइव स्टेप हमारा पाथवे है, वी से दिस इज द पासपोर्ट टू द वर्ल्ड। आप जहाँ कहीं भी हैं अगर आप हमें ज्वाइन करते हैं प्री ओ लेवल एंड आईजीसीएसई में बच्चे ज्वाइन करते हैं तो उनके नेक्स्ट स्टेप है, पहले स्टेप वो कंप्लीट करेंगे प्री ओ लेवल एंड आईजीसीएसई, सेकेंड स्टेप वो आईजीसीएसई एंड या ओ लेवल करेंगे। और ये बहुत शार्प है, बच्चा शार्प है तो ये सारी जर्नी जो है 3 से 4 सालों में इवन 3 सालों में भी हो सकती है, यानी बच्चा 3 साल में ओ लेवल करके भी जा सकता है किसी भी एज ब्रैकेट में अगर उसके कैपेबिलिटी है। सो पहले स्टेप में प्री ओ लेवल्स एंड आईजीसीएसई करें, सेकेंड स्टेप में आईजीसीएसई एंड ओ लेवल करें, थर्ड स्टेप में अपना ए लेवल करें, चौथे स्टेप में आप इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी जो कि अगर आप हम आपको रिकमेंड करेंगे आप उसमें कोई चूज करें विल गाइड एंड कोच देम ऑन दैट। एंड लास्टली एक इफ स्टूडेंट्स वांट के वो वहां पे परमानेंटली रह सकते हैं रहना चाहें तो दे कैन एंड अप एन एज एन इंटरनेशनल सिटीजनशिप या उनकी इमिग्रेशन या किसी और कंट्री के नेशनलिटी में जाती है। सो ये हमारा फाइव स्टेप मॉड्यूल है, दैट्स वी आर एक्चुअली इम्प्लीमेंटिंग हम कर रहे हैं अपने तमाम स्टूडेंट्स पे और अपने तमाम जो है वो कहते हैं पढ़ने वाले लर्नर्स पे। ये तमाम यूनिवर्सिटी जो आपको हम स्क्रीन पे नजर आ रही है वी आर पार्टनर विद देम थ्रू आवर कंसल्टेंट। और ये वो जैसे ही बच्चे हमसे ए लेवल्स करके जाएंगे वो इंशाल्लाह इन यूनिवर्सिटीज में किसी एक को चूज कर सकते हैं, दे कैन ज्वाइन देम वर्ल्ड वाइड वेयर एवर दे लाइक टू गो। ओके सो अब आगे बात सब्जेक्ट्स के हवाले से, कौन से सब्जेक्ट्स है। जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया कि आईजीसीएसई और ओ लेवल्स में 40 के करीब सब्जेक्ट्स हैं और आईजीसीएसई में अबाउट 70 सब्जेक्ट्स हैं। तो आप कोई भी कम्बिनेशन ले सकते हैं जो हम रिकमेंड करते हैं और जिसको हम लेके चलते हैं। देखिए इस एज में जब बच्चा आईजीसीएसई ग्रेड 10 के लेवल पे होता है तो उसकी डायरेक्शन क्लियर नहीं होती मोस्टली बच्चों की, बहुत सारों की होती भी और बहुत सारों की नहीं भी होती। सो हम रिकमेंड करते हैं कि बेसिक इजी और फास्टेस्ट एक न्यूट्रल कॉम्बिनेशन लेके चलें ताकि उनके लिए सारी फील्ड्स ओपन रहे। फॉर एग्जाम्पल मैथ, फिजिक्स, इंग्लिश, केमिस्ट्री और बायोलॉजी हम रिकमेंड करते हैं कि बच्चे ये फाइव सब्जेक्ट्स करें और अपना ओ लेवल क्विकली कंप्लीट कर लें। उसके बाद वो अगर किसी भी फील्ड में जाना चाहते हैं, बिजनेस स्टडीज पढ़ना चाहते हैं, वो कंप्यूटर साइंसेस पढ़ना चाहते हैं, वो इंजीनियरिंग पढ़ना चाहते हैं या मेडिकल पढ़ना चाहते हैं तो उनके पास सारी फील्ड ओपन है और इवन वो एंटरप्रेन्योरशिप बनना चाहते हैं वो कर सकते हैं। उसके अलावा बाकी जो सब्जेक्ट्स हम जो ये सारे सब्जेक्ट्स हम ओ लेवल्स ए लेवल्स और आईजीसीएसई में सब में ऑफर करते हैं, बिजनेस स्टडीज, कंप्यूटर साइंसेज, पाकिस्तान स्टडीज, उर्दू, इस्लामियात, इकनॉमिक्स, आईसीटी, ट्रैवल एंड टूरिज्म, साइकोलॉजी, हिस्ट्री एंड जनरल लैंग्वेज। यहाँ पे बड़ी एक जरूरी बात है, देखिए जैसे अब हमने जो अब ये फास्ट ट्रैक करना है तो 5 सब्जेक्ट्स हैं आपने करने ओ लेवल्स में और कोई से 2 आपने ए लेवल में, तो टोटल 7 सब्जेक्ट्स करके आप एक 2 से 3 साल में अपना ए लेवल्स करके आप यूनिवर्सिटी प्लेसमेंट कर सकते हैं। स्पेशली वो पेरेंट्स जो ओवरसीज हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा एक अपॉर्चुनिटी है दैट दे कैन नॉट ओनली सेव द कॉस्ट बट ऑल्सो सेव द टाइम एंड सेम फॉर द पाकिस्तान इज ऑल्सो लिविंग इन पाकिस्तान, दे कैन ऑल्सो सेव द स्टूडेंट्स टाइम, देयर एनर्जी, देयर रिसोर्सेज और एक डायरेक्शन को लेकर चलते हैं। जैसे कि एक इंटरनेशनल एजुकेशन है और ओ लेवल्स एंड आईजीसीएसई पाकिस्तान में एक और इंटरनेशनली भी उसको बहुत प्रिविलेज और प्रोसीजर्स दी जाती है, तो हम भी रिकमेंड करते हैं कि हमें इस प्रोग्राम्स को थ्रू आउट द वर्ल्ड वाइड जो है वो मुतारफ करवाना है और उसको ईज ऑफ स्टडी के तौर पर हमें लेके चलना है। नेक्स्ट है हमारी टाइमिंग्स। हम चूंकि यूके की टाइमिंग को फॉलो करते हैं, वन ऑफ द बिग गुड थिंग अबाउट अस दैट
हमने इग्नोर किया कि जब इंटरैक्टिव ऑनलाइन क्लासेस चल रही होती हैं, जो कि मोस्टली अगर डे टाइम में हो, तो इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर पेरेंट्स टू मैनेज, क्योंकि बच्चे पेरेंट्स मोस्टली घर पे होते हैं, सॉरी अपने काम पे होते हैं, और बच्चे घरों पे या अपने ईज ऑफ द टाइम पे पढ़ रहे होते हैं. चलो जितना मर्जी आप ऑनलाइन स्टडी को एक ईज जरूर करें, देयर इज वन इश्यू इज दैट कि डिस्ट्रैक्शन बहुत ज्यादा होता है. समटाइम्स स्टूडेंट्स आर ऑल्सो डूइंग यू नो सम यूट्यूब खुल जाती है या कुछ गेम्स खेल रहे होते हैं साथ. सो हमारे कैमराज तो ऑन होते हैं, लेकिन बेटियों के केस में हम कैमराज ऑन नहीं करते. सो दैट्स व्हाई वी स्टडी द टाइमिंग फॉर एज एन आफ्टरनून अपॉर्चुनिटी. तो हमारी जो डिफरेंट टाइमिंग्स हैं मुख्तलिफ कंट्रीज में, पाकिस्तान में तकरीबन ये 4 साढ़े 4 इवनिंग से स्टार्ट होता है एंड इट गोज टू 9. इसी तरह से दोहा सऊदी अरेबिया एंड यूके एंड ऑस्ट्रेलिया में डिफरेंट टाइमिंग इसी के कंपेरिजन पे होती रहती है. और ये हमारे प्रोग्राम्स जो हैं वो थ्रू आउट द अबाउट 8 आवर्स हमारी जो है मुख्तलिफ क्लासेस कॉलेज की एंड स्कूल्स की रनिंग टुगेदर, और कुछ बैजेस चलते रहते हैं विच देयर पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स कैन ऑलवेज ज्वाइन. सो एक्चुअली दिस इज गिविंग एन अपॉर्चुनिटी द वर्किंग पेरेंट्स के वो अपने बच्चों को खुद मॉनिटर करें कि वो क्या पढ़ रहे हैं और वो क्या सुन रहे हैं व्हेन दे आर एट होम आल्सो, क्योंकि ये एक ट्राइंगुलर कॉम्बिनेशन है बिटवीन पेरेंट्स स्टूडेंट्स एंड द ओवीएस मैनेजमेंट. तो इस तरह कर एंड टीचर्स एज वेल. सो इस तरह करके एक बेटर कंट्रोल आता है जिससे स्टूडेंट्स जो है वो अपनी कंटिन्यूटी. हमारे जो प्लेटफॉर्म्स हैं हम ऑनलाइन क्लासेस किस लेते हैं, मोस्टली वी यूज जूम. हमारे एक अपना लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम भी है. तमाम डिजिटल बुक्स नोट्स जो हैं वो हम खुद प्रोवाइड करते हैं, और हमारी जो कम्युनिकेशन होती है थ्रू व्हाट्सएप एंड टीम्स डिफरेंट ग्रुप्स हम पेरेंट्स के साथ और मैनेजमेंट के साथ बनाते हैं, और ये हमारी इस तरह क्लासेस कंडक्ट होती रहती हैं. बट इट्स क्वाइट कन्वीनियंट, अब ऑनलाइन स्टडी जो है इट्स वेरी कॉमन थिंग और बहुत सारी जगहों पर इजिली अवेलेबल है. किसी को कोई आई डोंट थिंक सो हैविंग एनी इशू ऑन दोज प्लेटफॉर्म्स. ओके सो फी स्ट्रक्चर हमारा, हम ऐसे जैसे कि हमने आपको पहले बताया कि आर प्लान इज टू मेक इट मोर अफोर्डेबल. हमारी फीस एडमिशन फीस $25 है. कोई भी चीज़ हमारी हिडन नहीं है. दैट इंक्लूड्स अवर प्रोसेसिंग ऑफ द एडमिशन एंड ऑल दोज इश्यूएंस ऑफ डिजिटल रिसोर्सेज एंड बुक्स. और हमारी जो मंथली फी है वो स्टार्ट होती है $45. यानी आप $45 पे करके एक सब्जेक्ट भी पढ़ के यानी 20% ऑफ ओ लेवल्स भी कर सकते हैं. और इस तरह जिस तरह प्रोग्राम आप आगे जाते हैं तो फी रेंज जो है वो डिफरेंट आगे वो बढ़ती रहती है. अब इसमें अब ये देखिएगा कि ये जो हमारी क्लासेस हैं वो 5 days a week मंडे टू फ्राइडे होती है, और हर सब्जेक्ट की 5 क्लासेस होती हैं, 20 क्लासेस इन अ मंथ होती हैं, कॉम्प्रिहेंसिवली होती है. बाद जगहों पे व्हेन एग्जाम्स आर क्लोज बाय वी गो फॉर 8 क्लासेस अ वीक ऑल्सो, और ये क्लासेस तकरीबन 24-25 तक और आगे बढ़ जाती है. सो इट डिपेंड्स के हमारा प्लान क्या है. सो यू नो वी आर नॉट रदर देन अ स्कूल, वी आर अ सोल्यूशन फॉर मेनी पेरेंट्स एंड मेनी स्टूडेंट्स टू परस्यू देयर एजुकेशन वॉल सेविंग देयर कॉस्ट. So thank you very much. This is all about the O Levels Virtual School. If you have any questions, कोई भी सवाल है आपका, आप please feel free to ask me and I'll try. कुछ चैट में क्वेश्चन है, मैं कोशिश करता हूँ वो भी जवाब दे दूँ, और बाकी आप लोग अपना क्वेश्चन कर सकते. अस्सलाम वालेकुम सर. जी वालेकुम असलाम. सर मुझे एक पूछना था कि जो यूनिवर्सिटी का आप बता रहे थे उसके लिए कोई एज लिमिट नहीं होगी? जी यूनिवर्सिटी के लिए डेफिनेटली एज लिमिट है, लेकिन ओ लेवल्स एंड ए लेवल्स के लिए एज लिमिट नहीं. राइट. यूनिवर्सिटी के लिए क्या एज लिमिट होती है? नॉर्मली वो 18+ लेके चलते हैं. हर यूनिवर्सिटी के अपना क्राइटेरिया बिटवीन 80 to 20 एज रिक्वायरमेंट है. ओके 18. और मुझे एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था कि मेरा बच्चा जो है वो ए लेवल में एडमिशन लिया है हमने आपके स्कूल में, जी तो मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो क्या मुझे डॉक्यूमेंट्स कौन से चाहिए होंगे यूएई में कैम्ब्रिज के लिए अप्लाई करने के लिए एग्जाम? हमें कोई डॉक्यूमेंट आपके नहीं चाहिए. आप जब ब्रिटिश काउंसिल के एग्जाम्स होंगे उसके ऊपर आपको बेसिकली उनके, अगर आप इंटरनेशनल हैं तो पासपोर्ट कॉपी चाहिए होती है, और उनके कुछ अपने फॉर्म्स होते हैं उनकी वेबसाइट पे जो आपको फिल करके साइन करके सबमिट करने होते हैं. दैट्स इट. मुझे मुझे कोई स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट या इस किस्म का कोई डॉक्यूमेंट्स तो नहीं चाहिए नहीं होगा, कुछ भी नहीं चाहिए. नो सिर्फ पासपोर्ट? यस ओके थैंक यू सर. और एक और क्वेश्चन था, सॉरी, वो व्हाट्सएप और जूम का जो आपने ऑप्शन दिखाया था उसमें फर्स्ट ऑप्शन क्या है वो मुझे नहीं ना. पता, व्हाट्सएप उसके पे बारे इज में. ओनली कम्युनिकेशन, क्लासेस आर ऑन जूम. जूम और फर्स्ट ऑप्शन था LMS आई थिंक, लर्निंग व्हाट मैनेजमेंट वाज दैट? सिस्टम, लर्निंग जी मैनेजमेंट सिस्टम है. उस ओके लर्निंग ओके मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू हम रिसोर्सेज, बुक्स और असाइनमेंट वगैरह सबमिट होते हैं, जो कि हम ओके ओके इम्प्लीमेंट करेंगे अगस्त से इंशाल्लाह. ओके ओके थैंक यू सो मच. एक क्वेश्चन हमारे पास अभी आया था कि क्या ए लेवल मैट्रिक के बाद भी किया जा सकता है. जी ए लेवल मैट्रिक के बाद किया जा सकता है. सेकेंड क्वेश्चन किसने पूछा, इट इज ओ फॉर ओ लेवल्स और ए लेवल्स. ये ओ लेवल्स पहले किया जाता है और उसके बाद फिर ए लेवल्स आते
एनी क्वेश्चन, किसी और का कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज जरूर पूछिए। सलामकुम जी वालेकुम सलाम। सर, मैं आपसे ये कहना चाहूंगी कि अगर चाइनीज को भी ऐड कर लिया जाए और लैंग्वेज में, मतलब मेरी हम आपसे पहले भी बात हुई थी कि अगर चाइनीज को ऐड कर लिया जाए तो ये बहुत बेटर होगा, क्योंकि मोस्टली एग्जैक्टली आजकल ओके गो स्टूडेंट्स दे अहेड। आर ईगर टू लर्न चाइनीज, तो अगर इसको भी ऐड कर लिया जाए बीच में, इट्स अ वेरी वैलिड वैलिड पॉइंट। यस जी गो अहेड प्लीज। और सेकंड मेरी एक ये मेरा पॉइंट है कि जब मैंने फर्स्ट टाइम आपके इस प्रोग्राम के बारे में सुना था, तो उसमें आपका था कि आप लोग रिकॉर्डेड वीडियोस जो है वो प्रोवाइड करते हैं, फॉर सम रीजन यू आर राइट कि वो आपने बंद कर दिया, क्योंकि स्टूडेंट्स फिर जो है वो एब्सेंट होना शुरू हो जाते हैं और बाद में रिकॉर्डिंग वीडियोज के ऊपर डिपेंड करना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन फॉर पेरेंट की जो ईज के लिए मैं बात करूंगी कि अगर रिकॉर्डेड वीडियोज कुछ टाइम के लिए, कि मे बी कि अगर समटाइम्स आपको पता है कि कुछ स्टूडेंट्स होते हैं कि वो अटेंशन डेफिसिट होते हैं, उनकी टेंशन उस तरह से नहीं होती है, तो अगर पेरेंट्स एट अ टाइम अगर वो क्लास उनके साथ अटेंड नहीं कर पाते हैं और बाद में कुछ मिनिमम टाइम के लिए अगर वो वीडियोस वहां पर हैं और वो उनको गाइड कर सके उनके थ्रू, तो दैट विल बी वेरी कन्वीनियंट एंड ईजी। थैंक यू वेरी मच। आपके दोनों पॉइंट वैलिड है। चाइनीज अभी हमने स्टार्ट नहीं, क्योंकि वो का इतना ज्यादा इंटरेस्ट लोगों का नहीं अभी आया। इफ देयर इज इंटरेस्ट वो स्टार्ट दैट प्रोग्राम, फॉर अस देयर इज नॉट एन इशू। ऑन रिकॉर्डिंग वी डू रिकॉर्ड, बट वी मे गिव द स्पेसिफिक। इंशाल्लाह अगस्त से हम एक LMS बना रहे हैं जिसमें वो वीडियोस 1 महीने तक वैलिड रहेंगी। आप अपने वेब पे जाकर उसको रिकॉर्डिंग देख सकते हैं, देन इट विल बी रिप्लेस, ताकि वो बच्चे का जो पर्सनल अकाउंट होगा उसमें वो उसको व्यू कर सके। वी विल मेक इट श्योर दैट वीडियोस आर अवेलेबल। दिस विल हेल्प अ लॉट। वेल थैंक श्योर यू। विल डू दैट। थैंक यू सर। जी वालेकुम सलाम। जी मुझे ये पूछना था, मेरी बेटी 5 में मतलब क्लास 100 पास आउट कर ली है, तो अभी मैं चाह रही हूँ कि जैसे घर बैठी वो मतलब पढ़ सके ना, बाहर के हालात वगैरह भी सही नहीं है, मेरे हस्बैंड भी नहीं है ना, तो मतलब कि किस तरह से करना होगा, मतलब क्या प्रोसीजर होगा, मतलब क्लियर नहीं समझ में नहीं आ रहा मुझे। देखिए हमारी इसमें दो चीजें हैं। सिंपली आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगी, लेट मी ट्राई टू शेयर द वेबसाइट आल्सो, सो आप उसको भी देख सकें ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि हाउ टू गो देयर। जस्ट गिव मी 1 सेकेंड, मैं शेयर कर रहा हूँ स्क्रीन 1 सेकेंड। मैंने व्हाट्सएप पे देखी थी ना, तो जी मुझे समझ सो नहीं आ रहा। ये आप वेबसाइट देख सकते हैं। आप सिंपली एडमिशंस पे जाएंगे, वहां जाके जो भी प्रोग्राम है Grade 5 में, अभी तो हमारे प्री प्री ओ लेवल्स प्रोग्राम में वो आती हैं। अगर वो डिपेंड करता है, इसलिए हम एक एक बच्चे की असेसमेंट करते हैं और देख के बताते हैं कि बच्चे की कैपेबिलिटी क्या है, उनसे और किस प्रोग्राम में उनका रिव्यू करते हैं, उनका राइटिंग स्किल्स देखते हैं। और मिनिमम एट मिनिमम जो Grade 5 का बच्चा है उसको सिर्फ एक कोर्स पढ़ना चाहिए, और वो कोर्स है लेट्स सी इंग्लिश से स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि सारे कोर्सेज इंग्लिश में होते हैं। सो वी स्टार्ट ऑल द यंग स्टूडेंट फ्रॉम इंग्लिश। तो अगर आप क्लास ग्रुप पढ़ को चुकी है बेटी, बेटी पढ़ चुकी है 5 क्लास, मतलब एज उनकी 11 इयर्स है, जी, तो वी हैव टू असेस, हम उसके असेसमेंट करेंगे, इंटरव्यू करेंगे और फिर रिकमेंड करेंगे उनके लिए बेहतरीन क्या है। और नॉर्मली जैसे मैं बताया था कि यंग बच्चों के लिए इन जनरल हम लोग जो है वो ग्रुप क्लासेस में हम उनकी स्टार्ट करवाते हैं। अगर आप इस पे ओ लेवल कोर्सेज पे जाएंगे तो उनको हम इंग्लिश भी करवाते हैं। अब यहाँ पे इनरोल रोल करेंगे, एक फॉर्म खुल जाएगा सामने आपके, लेट्स ओपन द फॉर्म, और इस फॉर्म की आप इंफॉर्मेशन फिलअप करेंगे, आप इंग्लिश या कोर्स सेलेक्ट करेंगे, और इस तरह से जो बच्चा है वो उसको उसमें रजिस्टर्ड हो जाएगा, और हमारे एडमिशन टीम के पास भी सारी डिटेल आ जाएगी। स्टेप बाय स्टेप हम आपको इन्फॉर्म करना शुरू कर देंगे। जैसे आपका मैंने देखा था, पता नहीं $45 आप कह रहे थे एक सब्जेक्ट भी, आप अभी बता रहे थे ना जी कर सकते, तो मतलब क्या, मतलब इसके पाकिस्तानी, मतलब पाकिस्तानी आप बताए ना, क्या चार्जेस हैं इसके। हम एक्चुअली वी आर रजिस्टर्ड इन यूके, हमारा कोई बैंक अकाउंट पाकिस्तान में नहीं है, सो वी डोंट टेक एनी मनी इन पाकिस्तान। यू कैन ऑलवेज कन्वर्ट विद द रेट जो भी चल रहा होता है। और इसमें हमारी 20 क्लासेस होती हैं पर मंथ, और ये हमारा एक पूरा एक प्रोसेस है। सो जैसे हमें अमेरिका कोई बैरियर नहीं है पाकिस्तान में, कि अगर आप जितना आप अफोर्ड करते हैं उस हिसाब से अपने एटलीस्ट एक सब्जेक्ट भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, वो भी 20% ऑफ ओ लेवल्स होते हैं, यानी आप अपने पेस पर भी जा सकते हैं। जैसे मैंने चलो बताया फिर कि अक्टूबर नवंबर में मैं एग्जाम्स होते यही हैं। चाह रही हूँ, जी कि मेरे हस्बैंड की तो बच्ची घर में ही पढ़ ले, और बाहर के हालात आपको पता ही है, बेटी है मेरी, तो यही मैं चाह रही थी घर में पढ़। अब जैसे फर्ज करें, अब मैं वैसे एडमिशन करवाऊँ तो 6 में एडमिशन होगा उसका, तो सॉरी अभी जैसे आपसे मैं एडमिशन करवाऊंगी तो फिर मतलब किस तरह से चलेगा उसका प्रोसेस, कितने कितने सब्जेक्ट पढ़ने हैं, एक सब्जेक्ट पे ही चलेगी फिर, मतलब 9-10 कैसे होगा उसका। जी, मिनिमम 5 सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं। अगर वो एक ही करके भी पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। जैसे मैंने
बताया कि साल में 2 दफा एग्जाम्स होते हैं, मई जून और अक्टूबर नवंबर में। वो किसी भी बैच को ज्वाइन कर लेंगे तो एक पेपर में वो अपेयर हो जाएंगे इंशाल्लाह, जब वो पास कर जाएं देन दे गो टू मूव। सो इस तरह फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ पेमेंट भी रहती है, अफोर्डेबिलिटी भी रहती है, और बच्चे पे बोझ भी नहीं होता, और वो अपना ओ लेवल्स भी कर रहा होता अच्छा पूरे एक साल में एक सब्जेक्ट पढ़ ले बस ये कह रहे हैं आप। है। नहीं, पूरे 1 साल में हमारा जो, अगर आपको मैं भी प्लान, लेट मी जस्ट शो यू वन मोर थिंग क्विक वन। सो या तो डिपेंड्स ना, आप उसको बच्चे बच्चे की कैपेबिलिटी के, जैसे मैंने कहा कि इट ऑल डिपेंड्स के हम उसको, बच्चा ज्यादा से ज्यादा जो यंग बच्चा है वो 2 सब्जेक्ट से ज्यादा लोड नहीं ले सकता, ये इंटरनेशनल एजुकेशन है एंड कॉम्प्रहेंसिवली पढ़ते हुए टाइम लगता है। तो अगर आप ये देखें तो हमारे पास जो 9 to 11 के बच्चे हैं वो हमारा 1.5 ईयर प्रोग्राम ज्वाइन करते हैं और 5 सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं। उनकी पहली टर्म जो है वो जनवरी में स्टार्ट होती है, तो उनके पास 5 के 5 सब्जेक्ट्स पढ़ रहे होते हैं, ठीक है। और जो अगस्त में ज्वाइन करते हैं वो पूरे साल के लिए आते हैं जो यंग बच्चे हैं, और वो भी पूरे 5 के 5 सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं और साल के बाद अपेयर हो, फिर वो मेन ओ लेवल में चले जाते हैं। तो डिपेंड करता है कि बच्चा क्या, लेट्स सी बच्चा अभी यंग है एंड ए डोंट ए कैन नॉट टेक और शी कैन नॉट टेक ऑल द वर्क लोड, क्योंकि ये सब्जेक्ट कॉम्प्रिहेंसिव हैं, दे डिफरेंट देन द नॉर्मल एजुकेशन, उनको पढ़ना पड़ता है इसको 180 आवर्स जो स्टडी लेसन आवर्स हैं वो एक सब्जेक्ट को हमने देने होते हैं एज पर कैमरेज। तो अगर बच्चा एक रोजाना के 5 घंटे ऑनलाइन पढ़ सकता है, सो देन इट्स पॉसिबल, लेकिन यंग बच्चे नॉर्मली नहीं कर पाते, तो हम उनको 2 सब्जेक्ट्स की रिकमेंड करते हैं, तो मैक्सिमम 2 सब्जेक्ट लें, और अगर बिल्कुल यंग है तो एक वन सब्जेक्ट लें, इजी दो लेके चल। सब्जेक्ट कर ले एक सब्जेक्ट कर ले फिर आगे प्रमोट हो जाते हैं एमएससीएस के लिए। जी, इसमें प्रमोशन, देखिए जैसे 5 सब्जेक्ट्स पढ़ लेंगे वो ओ लेवल बन जाएगा। और अगर एक सब्जेक्ट पढ़ ले तो जी, एक सब्जेक्ट समझे तो 20% ऑफ ओ लेवल हो गया, यानी 5 सब्जेक्ट 100% होते हैं, एक कर लिया 20%, दो किया 40%, तीन पेपर कर लिए 60%, फोर किए 80%, एंड अगर पूरे कर लिए 5 तो 100%। तो अभी वो यंग है, पांचवी में है, लेट्स सी अगर वो 2 सालों में भी डिवाइड कर ले 5 पेपर, जो हमारा 2 ईयर प्रोग्राम है, तो वो आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी बेटी तो मतलब ज्यादा इंग्लिश बोलनी नहीं, मतलब नॉर्मल जैसे स्कूल में पढ़ा जाता है उतना ही आता है तो सो आप दैट्स व्हाई वी रिकमेंड कि इंग्लिश से सिर्फ एक पेपर से स्टार्ट करें, जब वो स्ट्रांग हो जाए देन वो किसी और ज्यादा पेपर्स का लोड लें। क्वालिटी ज्यादा मैटर करती है क्वांटिटी जी से जी ना, जी क्वालिटी एग्जैक्टली एग्जैक्टली। किसी और साथी का क्वेश्चन है तो प्लीज पूछिएगा पेरेंट्स को। जी मेरा नाम मोहम्मद अली है जी मदन जी, और जी मैंने अभी आपसे थोड़े दिनों पहले ही रब्ता किया था ये व्हाट्सएप के थ्रू, और मेरी बेटी का मैंने एक आपने मुझे पेपर एक किया था मेरे साथ शेयर, उसको मैंने जो है वो मैन्युअली उससे हल करवा के तो उसको मैंने आपको फॉरवर्ड किया था। आपने रिकमेंड किया उसको कि ओ लेवल 1.5 ईयर्स प्रोग्राम और बायोलॉजी और इंग्लिश के लिए, बाकी आपने कहा जी इंशाल्लाह वो जो है ना 6 PM आज जो है ना उसका टेस्ट लेंगे इंटरव्यू करेंगे। जी। अच्छा मैं काइंडली सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूँ, जैसे उसकी एज है 10 ईयर्स अप्रोक्सीमेट 10.6 और ये फोर्थ स्टैंडर्ड लास्ट फाइनल सेमेस्टर चल रहा है एलजीएस से। अच्छा मैं ये पूछना चाह रहा हूँ जैसे माशाल्लाह अगर दो चले आपने 1.5 ईयर्स इसको एक अप्रोक्सीमेटली 2 ईयर्स के अंदर कर देते हैं और इसी तरह 2 ईयर्स का से एग्जाम्पल ए लेवल कर देते हैं, एक मैं रफ आइडिया शेयर कर रहा हूँ आपसे, तो वो अभी है 11 की यानी कि और 16 के अंदर वो कंप्लीट कर लेती है इसको अल्हम्दुलिल्लाह, पीछे वो इंशाल्लाह 2 रहते हैं तो फिर वो 2 साल के अंदर कोई स्किल करेगी या वो तो यूनिवर्सिटी के लिए तो अहल नहीं होगी क्योंकि यूनिवर्सिटी तो 18 से पहले नहीं लेगी एज अभी यानी जैसा कि आपने कहा। एक्सेलेंट, बहुत बड़ा अच्छा क्वेश्चन है आपका। अभी यूनिवर्सिटीज बहुत सारी ऐसी हैं जो ओ लेवल के बाद भी बच्चों को यूनिवर्सिटी में एडमिशन दे देती हैं, तो उन्होंने जैसे मलेशिया के अंदर काफी यूनिवर्सिटीज हैं, यूके में स्टार्ट हो गया है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज अभी ओ लेवल ए लेवल करने से पहले भी कहते हैं कि अब अभी हमें ज्वाइन करो। सो अब वो बहुत सारी यूनिवर्सिटी एडमिशन खत्म कर दी है, सो दैट्स अ गुड पॉइंट, और उसमें कोई ऐसा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और सेकेंडली अभी हम इंशाल्लाह अपने प्लेटफॉर्म से बहुत सारे स्किल्स कोर्सेज भी हैं, वो भी हम स्टार्ट करने वाले हैं, और बच्चों को जो है वो भी हम सिखाते रहेंगे एट द एज एन एडिशनल। तो आप देखें वो लंबी, इतनी लंबी प्लानिंग के से बेहतर है कि हमें एक स्टेप बाय स्टेप जाएं, जैसे ओ लेवल करते हैं। अभी लेट मी जस्ट शो यू, अगर आप मेरी स्क्रीन देख रहे हैं सारे, मैं आपको एक एक जी दिखा, जी ये मैं लिख रहा हूँ जी, सितारा बुरुज अकबर, अगर आप लोग देखें तो इसको आप, ये बच्ची को आप, पाकिस्तानी बच्ची हैं, ये हमारी एडवाइजर टीम है, इन्होंने हमें, इनसे हमने मिलके जो है वो प्लान किया है सारा। सितारा बुरुज अकबर ने 9 इयर्स की एज में जो है वो ओ लेवल पास किया था,
पूरे 5 सब्जेक्ट्स। आप इसको अभी, और इनके जो छोटे बहन भाई, उन्होंने भी किया था, और ये वर्ल्ड रिकॉर्डिंग के पास नहीं बना, ये पाकिस्तानी बच्ची है माशाल्लाह। माशाल्लाह। ठीक अच्छा है, सेकंड सर क्वेश्चन। जी, और मेरे जी अपने बेटे ने भी जो है वो 10 साल की एज में IGCSE फिजिक्स पास की हुई ऑल्सो। सो इट्स नॉट लाइक, ये एक थॉट है, यही जो चीज हम चेंज करना चाह रहे हैं, जो कि हमने ट्रेडिशनल स्कूलिंग में बच्चे गिफ्टेड हैं, वो बच्चे, आपकी बच्ची की हैंड राइटिंग वॉज अमेजिंग, अगर उन्होंने खुद लिखा है, उन्होंने खुद लिखा है वो जी ब्यूटिफुल। सो मैं गारंटी से कहता हूँ इनशाला 2 साल में वो लेवल्स कर जाएंगे। इंशाल्लाह। अच्छा मैं ये पूछना चाह रहा था, ये जो हम लोगों ने तो जैसे, मैंने तो 9th 10th किया हुआ, मैं एमफिल फाइनेंस अल्हम्दुलिल्लाह से। अच्छा हम हमारे वक्त में तो एक सिंपल से क्वेश्चन आता था यार, ओ लेवल और ए लेवल, ये अभी IGCSE है और ये ओ लेवल है। अच्छा एक के सब्जेक्ट्स आप बता रहे हैं 70 है, और एक के सब्जेक्ट्स है 40। अच्छा इन दोनों में से आप किसको रिकमेंड करते हैं, कौन सा बेस्ट है? देखिए, IGCSE जो है और ओ लेवल एक ही के दो नाम हैं। IGCSE इजी है थोड़ा सा निस्बतन ओ लेवल्स के लिए, ये उन बच्चों के लिए है जो यूके के अंदर नहीं रहते, यूके से बाहर रहते हैं, और दोनों की वेटेज सेम है। आप ये समझ लीजिए, एक कराची बोर्ड है और एक लाहौर बोर्ड है, लेकिन दोनों मैट्रिक है, तो सिमिलरली ये दोनों सेम है, दोनों के एमरेज के हैं। जो ओ लेवल्स है IGCSE के अंदर भी, पाकिस्तान स्टडीज, उर्दू इस्लामिया उसमें भी है, लेकिन ये निस्बतन इजी है एज कम्पेयर टू ओ लेवल्स के, और उसमें वराइटी ज्यादा है, दैट्स इट। यानी फॉर एग्जाम्पल, आपने तो मलेशियन ना पढ़नी, मलेशियन लैंग्वेज ही पढ़नी, या आपने बांग्लादेशी लैंग्वेज तो नहीं पढ़नी ना, तो वो इसमें रेंज ऑफ सब्जेक्ट ज्यादा बना देता है कि ज्यादा से ज्यादा कंट्री के लोग इसको कर सकते, और जबकि ओ लेवल्स में मखसूस कंट्रीज हैं, यानी 50-60 के, जबकि इसके अंदर तकरीबन आप समझ लीजिए ज्यादा कंट्रीज के लोग कर सकते हैं। अफ्रीकन लैंग्वेजेस भी इसमें शामिल कर दी जो कि वैलिड नहीं है। तो हमें तो वही 5 सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं जो आपने करने हैं, जो रेलिवेंट। इन दोनों की रजिस्ट्रेशन जो है वो अलग अलग होगी या सेम ही होती है? अच्छा नहीं, वो IGCSE का नाम सेम होता है, अलग होता है, लेकिन दोनों की ब्रिटिश काउंसिल से होती है। ठीक हो गया। अच्छा और लास्ट क्वेश्चन है सिर्फ मेरा, इसके जैसे ओ लेवल्स का इक्वलेंट मिलता है इसी तरह IGSE का एक इक्वलेंट होगा, IGCSE और जी, सेम एक सेम इक्वलेंट टू मैट्रिक जैसे है। इक्वल टू ग्रेड 10। जी ठीक हो गया। अच्छा जो है ये मुझे बताइएगा कि इसका ये LMS के आपके थ्रू पढ़ाएंगे बच्चे को, क्या ये विद पेरेंट्स बच्चा पढ़ सकेगा या अकेला बैठ के भी इसको वो कवर अप कर सकता है? हम रेकमेंड करते हैं यंग बच्चे के साथ पेरेंट्स जरूर बैठे, लेकिन अकेले जब वो यूज्ड हो जाए, ट्रेंड हो जाए, तो फिर वो खुद कर सकते हैं, जरूरत नहीं किसी की। अच्छा अभी आपने एक अपना फीस का वो पैकेज डिस्कस किया है $45 टू 200 अराउंड अबाउट, मैंने वो देखा नहीं है उसको गौर से। जी अच्छा मैं ये तो वो किस तरह आप शफल किस तरह यानी कि चेंजिंग्स होती है उसके अंदर ये बताइएगा, वो सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट वेरी करता है या टाइम प्रोग्राम टू टू टाइम प्रोग्राम एंड जो आपकी सब्जेक्ट, तैयारी सब होता है? नहीं, सब्जेक्ट जैसे फॉर एग्जाम्पल ए लेवल्स की फीस डिफरेंट है, और हमारा जो $45 एक सब्जेक्ट की फीस है ओ लेवल्स की, और हमने इसको डिवाइड कर दिया टर्म वाइज पे। अगर आपको मैं एक प्रोग्राम दिखाऊं, सो दैट्स अ क्विक वन, ऑल्दो क्या वेबसाइट पे व्यू करेंगे तो जैसे 1.5 ईयर आपका है, तो आप इसको देख लें। ये मैं आपको एग्जाम्पल यहाँ पे दिखा रहा हूँ, यहाँ पे, सो सॉरी स्पीड से जा रहा हूँ ऊपर, तो आप ये देखेंगे कि ये जो है, ये बच्चे, ये कौन सा प्रोग्राम है जी, दैट्स 3 टर्म्स, यस 5 सब्जेक्ट्स हैं ये बच्चे जो हैं, ये ग्रेड 8 नॉर्मली हम लेते हैं, लेकिन चूंकि आपकी बेटी कैपेबल इनफ है, वी जस्ट नोटिस दैट हर राइटिंग एंड इंग्लिश इज गुड इनफ, तो वो पहली टर्म जब स्टार्ट होती है उसमें सिर्फ 3 सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, फिजिक्स, मैथ्स एंड इंग्लिश, और जो ओके स्टार्ट होती है अगस्त में या सितंबर में, हम अगस्त में इस साल स्टार्ट करेंगे, और वो मई जून, यानी नेक्स्ट ईयर मई जून 2025 में फिजिक्स और इंग्लिश में अपेयर हो जाएंगे, और उनके दो पेपर इंशाल्लाह पास हो जाएंगे, तो 40% ओ लेवल खत्म हो गया। सेकेंड टर्म उनकी स्टार्ट हो जाएगी जुलाई के अंदर, जिसमें केमिस्ट्री ऐड हो जाएगी, तो मैथ्स और केमिस्ट्री, मैथ्स कंटिन्यू रहेगा और वो केमिस्ट्री पढ़ना शुरू कर देंगे, और उसी साल के अक्टूबर नवंबर में वो मैथ्स में अपेयर हो जाएंगे, तो इनके एक साल में 3 पेपर हो गए, यानी 60% उनका ओ लेवल खत्म हो गया। तो लास्ट टर्म है उसमें वो पढ़ेंगे केमिस्ट्री कंटिन्यू और बायोलॉजी ऐड हो जाएगी, या अगर वो कंप्यूटर साइंस रखना चाहेंगे, और नेक्स्ट मई जून में जब वो अपेयर होंगे, तो 1.5 ईयर में, 1.5 साल में बच्चे के 5 के 5 पेपर पूरे हो जाएंगे। इसकी जो मंथली फीस है वो तकरीबन हमारे पास आ जाती है, मैं नीचे लिख, टर्म वाइज भी आप पे कर सकते हैं तो 10% डिस्काउंट होता है, और अगर आप एक टाइम पे करें तो इसकी मंथली फी $125 है। ठीक हो गया। ठीक है,
और ये इस तरह की ठीक डिफरेंट है. फॉर एग्जाम्पल आपके कुछ पेरेंट्स कहते हैं वी कैन नॉट अफोर्ड, और हम बच्चे को ज्यादा लोड भी नहीं देना चाहते, तो वो एक सब्जेक्ट पढ़े ओनली 45 पढ़े, एटलीस्ट उनका 20 एक सब्जेक्ट भी 20% अवेलेबल है, तो आप वो 25 अपना अपना 20% वो तो कंप्लीट करें. तो जिस तरह ईज ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी, यानी कोई भी चीज उनको ओ लेवल करने से रोक नहीं सकती. हमने इंशाल्लाह इस साल के 500 बच्चा पाकिस्तान से इस साल ओ लेवल करवाना है, कि कोई उनको चीज फीस की वजह से रोकती, वो जितनी वो जितनी उनकी वो इस्तेमाल है या जितना वो कर सकते हैं, दे कैन डू इट, इट्स नो लॉन्गर. अच्छा, अभी मैंने अपने बेटी का एक इंटरव्यू करवाया था olevelschool.com में, तो वो माशाल्लाह से उन्होंने वो जो है ना उसको कर लिया था, लेकिन मुझे फिर आपके बारे में किसी ने बताया ये वर्चुअल जो है ओ लेवल स्कूल के बारे में। अच्छा, जी मैं इस तरह ये जानना चाह रहा हूँ, जैसे उनका एक छोटा सा हेड ऑफिस है बनीगाला में, क्या आपका कहीं यहाँ पे लाहौर के अंदर कोई हेड ऑफिस वगैरह के टोटली ये वर्चुअल, यानी कि जैसे एक वर्चुअल यूनिवर्सिटी है हमारे इधर, लेकिन उनका भी एक जो है सेटअप है, तो क्या कोई हमारा आपका सेटअप एग्जिस्ट नहीं, करते हमारा हैं? पाकिस्तान में अभी कोई सेटअप नहीं है. हमारा कराची में एक सेटअप ऑन गोइंग है, और सून वी आर स्टार्टिंग 3 offices, वन इन इस्लामाबाद, वन इन पाकिस्तान एंड वन इन गुजरांवाला. वन इन लाहौर एंड गुजरांवाला। अब वो एक ही डील करेगा, जो यहाँ लाहौर हो गए गुजरांवाला हो गया, मोस्ट लाइकली गुजरांवाला, क्योंकि लाहौर के अंदर ऑलरेडी काफी है, गुजरांवाला में काफी सारे लोग हैं, उनको चाहिए. जैसे सियालकोट हमें कवर करना है, सियालकोट एंड गुजरांवाला, लॉट्स ऑफ स्टूडेंट बिकॉज ओवरसीज बहुत सारे सियालकोट से हैं, but they're doing international business, they knew very well on that, so we want to catch the market of and helping the students from Gujranwala and Sialkot, जो के पूरे पंजाब को, and then Karachi will start the rest of the Pakistan को करेगा. so but like हमारे जो operations हैं वो UAE अबू धाबी से हैं, और हमारे जो head office है वो लंदन में. ठीक हो गया, चलें, बहुत शुक्रिया मुझे। मेरा थैंक यू वेरी मच. इट इज वेरी एक सवाल है, मेरा नाम असाम खान है, जी और मेरा सवाल ये है कि मेरा बेटा है 9th 8th किए उन्होंने, और अब मेरा प्लान ये है कि उनको ओलेवल शुरू करवाया जाए, तो सॉरी लेकिन रिपीट उनका कीजिए क्या, इंटरेस्ट आपकी आवाज कट रही बिजनेस। है, आप रिपीट करेंगे प्लीज. मेरा बेटा है वो 8th किए उन्होंने भी, ओके और ओलेवल स्टार्ट करवाना है इनको, ठीक है तो लेकिन उनका इंटरेस्ट जो है वो बिजनेस स्टडीज के अंदर है, जी. तो मैं आपका ये देख रहा था कि आप बिजनेस स्टडीज का कोई भी कोर्स इसमें आपका इंक्लूड नहीं है, तो आप इसको भी फोकस कर रहे हैं या अभी सिर्फ इन्हीं सब्जेक्ट्स को ही फोकस किया हुआ आपने? नहीं बिजनेस स्टडीज हमारे, अगर आप जाइए ग्रुप कोर्सेज में जाएंगे तो आपको अभी मैं दिखाता हूँ हमारी बिजनेस स्टडीज है. हम नॉर्मली रिकमेंड करते हैं कि पहले न्यूट्रल में जाके इसको कंप्लीट करें, और एक पेपर बिजनेस स्टडी का एडिशनल दे दें, उससे उनका बिजनेस स्टडी की जो लाइन है वो बन जाती है. वैसे मैं आपको शो करता हूँ आपको, तो वो लास्ट टर्म में जाके एक एडिशनल सब्जेक्ट बिजनेस स्टडी का रख लें, पहले अपने न्यूट्रल कंप्लीट कर लें. वी डू हैव बिजनेस स्टडीज ऑल्सो, आई वेयर इज दैट, एक्चुअली इकोनॉमिक्स मोर बिजनेस. फोकस ये था कि बिजनेस इकोनॉमिक्स और अकाउंटिंग को 3 कोर्स ये वाले रखे जाएं, और उसके अलावा बाकी जो है वो जो इंग्लिश और मैथ होता है वो 5 कोर्स इस तरीके से कंप्लीट किए जाएं। तो वी आर वांटिंग के हम स्टार्ट ही बिजनेस से करें, तो क्या ये पॉसिबल है? देखिए बिल्कुल ये पॉसिबल है, बट दैट विल बी पॉसिबल इन अगस्त. विल हैव टू सी दी इंक्वायरीज, अगर हमारे पास एक कपल ऑफ लाइक 5 स्टूडेंट्स भी होंगे विल स्टार्ट द प्रोग्राम. हमारे लिए कोई प्रोग्राम प्रॉब्लम नहीं है, वी कैन ऑलवेज स्टार्ट ऑन दैट. लेकिन एट द मोमेंट हमने जैसे इसको सिंपल इजी बनाने के लिए कि हर बंदा ओ लेवल कर ले, हमने किया था जो आप जैसे मैंने कहा कि हम नॉर्मली रिकमेंड करते हैं कि पहले 2 या 3 सब्जेक्ट से कर लें, और लास्ट के टर्म में बिजनेस स्टडीज और इकोनॉमिक्स कर लें. इस तरह क्या होगा कि उनका वही कॉम्बिनेशन बन जाएगा, तो ये पॉसिबल है. इफ दे स्टार्ट द फर्स्ट टर्म उसमें मैथ्स और इंग्लिश स्टार्ट करें, और सेकेंड और थर्ड टर्म में जैसे हम उनको बिजनेस इकोनॉमिक्स में इन्वॉल्व कर लेंगे, लाइक इट्स नॉट अ प्रॉब्लम, वी कैन ऑलवेज वर्क ऑन दैट. हमारा जो रेगुलर फेज है वो न्यूट्रल है, लेकिन हमारा जो जो स्पेसिफिक फेज है वो भी हम फैसिलिटेट करते हैं, लेकिन वो लास्ट टर्म में करते हैं, नॉट इन द फर्स्ट टर्म. पॉसिबल है, सही। नो प्रॉब्लम. अच्छा, इसी से रिलेवेंट एक और सवाल है, अगर वो एक सब्जेक्ट लेते हैं, एक सब्जेक्ट लेने का क्या मतलब है? मतलब ये कि वो उसके लेक्चर कितने महीनों पे स्प्रेडेड होंगे, लाइक 3 महीने, 4 महीने या पूरा 1 साल? हमारा जो दो प्लान है, एक प्लान है कि वो अगस्त में स्टार्ट होता है और वो मई जून नेक्स्ट ईयर में एग्जाम देंगे. सेकेंड प्लान ये है कि वो अगस्त में स्टार्ट होगा और वो अगले साल अक्टूबर नवंबर में देंगे. उसकी रीजनिंग ये है कि जो मई जून में मैथ्स का जो कोर्स है वो लंबा होता है, और मैथ्स का कोर्स को हम ज्यादा टाइम देते हैं, और वो अक्टूबर नवंबर में, बाकी सारे बच्चे मई जून में फेयर हो जाते हैं मोस्टली. सो ये प्लान है, और ये तकरीबन बन जाते हैं अब 10 से 12 महीने, 8 से 12 महीने कह लें. तो अगर आप अगस्त सितंबर और अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च,
यानी अगस्त से जनवरी हमारा थ्योरी सेक्शन होता है, और जनवरी के मिड से हम लोग पास पेपर्स को लेके चलते हैं जो कि एग्जाम तक चलते हैं अप्रैल तक, और थ्रू आउट एग्जाम मई जून में पेपर्स होते हैं उनके साथ रहते हैं आखिरी पेपर तक। व्हाट अबाउट के अगर ये बच्चे जो हैं वो अक्टूबर में जैसे पेपर देते हैं अक्टूबर नवंबर में उसी वक्त शुरू करें और फास्ट ट्रैक पे जो है वो दो सब्जेक्ट पकड़ें और वो मई में पेपर दे दें और उसके बाद फिर जून में दो सब्जेक्ट पकड़ें और फिर ऐसा भी है, हमारी जो टर्म्स अक्टूबर। हैं, हमारे तीन इनटेक्स हैं, एक अगस्त इनटेक है, एक हमारा जुलाई का भी इनटेक है, एक हमारा दिसंबर का भी इनटेक है जो कि फास्ट ट्रैक पे चलते हैं। हमारे जैसे अभी जो दो बैच चल रहे हैं वो बायोलॉजी और केमिस्ट्री और इंग्लिश पढ़ रहे हैं, ये लोग फास्ट ट्रैक पे चल रहे हैं और ये जनवरी में स्टार्ट हुए थे। ऑल दो कि अक्टूबर नवंबर में हो जाएंगे, इनका कोर्स पहले कंप्लीट हो जाएगा मई जून में। और इस तरह हमारे बैच रनिंग में रहते हैं, जो भी बैच अवेलेबल होता है तो हम उसको बच्चे को उसमें डाल देते हैं, और डिपेंडिंग ऑन, इसलिए हमने कहा कि ये फ्लेक्सिबिलिटी है, एक बच्चे को अगर शार्प है तो उसको हम साल वेट करने के बजाय अपने जो क्रैश कोर्स हमारा स्टार्ट होता है जनवरी में हम क्रैश कोर्स में डाल देते हैं ताकि वो उसको पास कर ले मई जून में। सो इट्स ऑल्सो पॉसिबल, सो वट एवर रिक्वायरमेंट इज देयर वी हैव ऑल द सोल्यूशंस हमारे सारे बैरियर्स में डाल के बच्चे को हम, हमारा जो टारगेट है कि विद इन 1 ईयर टू मैक्सिमम 2 ईयर्स में वो लेवल हो जाए ताकि आपके पास एक डेड लाइन हो बच्चे की। एक और चीज़ ये कि वो आप सिर्फ कैम्ब्रिज को फोकस करते हैं या एडेक्सेल को भी फोकस करते हैं। हम कैम्ब्रिज एंड एक्सेल दोनों को फोकस करते हैं कि कोर्सेज में मोर और लेस कोई खास डिफरेंस नहीं है। ओके थैंक यू वेरी मच। यू वेलकम सर। सलाम वालेकुम। हेलो जी सर। जी वालेकुम सलाम। जी शुड आई प्रोसीड विद माय क्वेश्चन? जी या प्लीज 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 गो जी अहेड। सर मेरे दो तीन क्वेश्चन है। वन ऑफ देम इज के ए लेवल के आई अंडरस्टूड आर आई गॉट आई एम अंडर द इम्प्रेशन के साइंस सब्जेक्ट्स के लिए प्रैक्टिकल्स की जरूरत होती है। सो इफ वी विल गो विद द वर्चुअल स्टडीज हाउ दिस विल वर्क, मीन प्रैक्टिकल की क्या पॉसिबिलिटीज होंगी? दिस इज नंबर वन क्वेश्चन। ओके, वेरी गुड क्वेश्चन, एक्सेलेंट, थैंक यू वेरी मच। देखिए, कैम्ब्रिज ने एक अपॉर्चुनिटी दी हुई है, उसे कहते हैं एटीपी, अल्टरनेटिव टू प्रैक्टिकल। सो प्रैक्टिकल की साइंस सब्जेक्ट्स में अब नो लॉन्गर रिक्वायरमेंट, तो एटीपी का पेपर बच्चे जो देते हैं वो जो वर्चुअल पढ़ते हैं और ऑनलाइन जाते हैं वो ऑल्टरनेट प्रैक्टिकल करते हैं, विच इज सिमिलर टू दिस सिमिलर क्वेश्चन, जो कि आपके उसमें आपको प्रैक्टिकल परफॉर्म होता है, उसमें थ्योरेटिकल और क्वेश्चन बेस्ड या मैथमेटिकल बेस्ड कैलकुलेशन होती हैं, वो क्वेश्चन वो करते हैं। So ATP is the option for that. So there is no need for ओके a practical थैंक question. यू सर। सेकेंड सेकेंड क्वेश्चन विल बी एडिंग ऑन द क्वेश्चन व्हिच हैज बीन आस्क्ड बाय मिस्टर अली। Sure. ही इज ऑन अ फाइनेंस बैकग्राउंड, तो मैं भी फाइनेंस बैकग्राउंड का हूँ। तो आपने मेंशन किया रिगार्डिंग लेट से वी आर आई एम हैविंग अ सेम सिनेरियो, माय किड इज एट द एज ऑफ 13। माशाल्लाह। तो आज पुश करके 1.5 ईयर प्रोग्राम पे डाल देते हैं, तो बाय द एज ऑफ 14 एंड हाफ ही विल बी कंप्लीटिंग ओ लेवल, एंड देन इफ आई एड अनदर 2 ईयर्स सो बाय 16 16 एंड हाफ दे विल बी कंप्लीटिंग द ए लेवल। सी आवर टारगेट इज वी आर लुकिंग फॉर बेसिकली सम ऑफ द यूनिवर्सिटीज इन यूके। मैंने अभी तक कोई ऐसी यूनिवर्सिटी यूके या यूएस में नहीं देखी है जो 18 ईयर से पहले बच्चों को इनरोल करती है। देन व्हाट इज द पॉइंट ऑफ पुशिंग अ प्रेशर ऑन द किड्स टू कंप्लीट द स्टडीज 2 साल पहले? हम लोगों को क्यों मतलब उनको प्रेशराइज करना चाहिए कि यार आप अभी से ओ लेवल स्टार्ट कर दें, बट वी नो कि उनको 18 साल तक वेट करना ही पड़ेगा यूनिवर्सिटी जाने के लिए। एक्सेलेंट क्वेश्चन सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर क्वेश्चन। देखिए, इट डिपेंड्स अपॉन, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, दे हैव देयर ओन सर्टेन प्रिंसिपल जिनको रूल्स को फॉलो करना होता है। और जैसे मैंने बताया कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज इवन ओ लेवल्स के बाद भी एक्सेप्ट कर लेती हैं। हमारे रिसेंटली दो स्टूडेंट मलेशिया में पढ़ने के लिए गए, आई कैन रेफर यू आई साउथ एशिया पैसिफिक यूनिवर्सिटी के नाम से, वहाँ ओ लेवल के बाद ज्वाइन कर ली। एक तो ये, सो ये डिपेंड करता है डेस्टिनेशन क्या है। सेकेंडली, बहुत सारे बच्चे सिर्फ पढ़ते ही नहीं है, बहुत सारे बच्चे जो बड़ी रियलिटी है कि बच्चे बहुत सारे ऐसे हैं कि जो कमाना है या काम करना है जॉब करना शुरू करते हैं आफ्टर कम्पलीशन ऑफ यूनिवर्सिटी, और वो साथ साथ कुछ नहीं कर रहे। लेकिन आजकल का जो ट्रेंड है, अभी बहुत बहुत सारे बच्चे बल्कि मोस्टली दे आर डूइंग डिजिटल स्किल्स और बहुत सारे इंटरप्रेन्योर बिजनेसेस और वो काम कर रहे हैं, उनको जब वो वेल एंड टाइम ये कर लेते हैं, उनसे तीन फायदे हैं। एक तो अर्ली अर्निंग बहुत जरूरी है किसी भी करियर में। अर्ली अर्निंग का मतलब है कि आप अपने करियर के अंदर या जो भी आप फील्ड में कुछ चूज करना चाहते हैं, बिजनेस और जॉब,
आपको उसमें उसका एक्सपीरियंस आना शुरू हो जाता है, जिसको एक आपको पता है गैप ईयर्स भी आते हैं। आपको आपने सुना होगा कि नॉर्मली यूके और कनाडा के अंदर ए लेवल्स करने के बाद एक गैप ईयर देते हैं कि आप एक काम करके आए फिर यूनिवर्सिटी ज्वाइन करें। वो गैप ईयर्स में उनको एक्सपोजर मिलता है इन टर्म्स ऑफ इंटर्नशिप, फिर वो अपने करियर प्रस्यू करते। एक तो ये फायदा है। सेकेंडली जो आप बच्चों को, इसमें मेरा नहीं ख्याल हम प्रेशराइज कर रहे हैं कि बच्चे प्रेशराइज हो रहे होंगे। आपको पता है कि नॉर्मली ओ लेवल्स पे बच्चे 7 से 8 सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, विच इज मोर प्रेशराइज देन। और उर्दू इस्लामिया पाकिस्तान स्टडीज जो, अगर वो पाकिस्तान में है उनको सिर्फ पाकिस्तान में तो फायदा है, लेकिन यूके में कोई फायदा नहीं, लेकिन वो फिर भी पढ़ते हैं, उसके एग्जाम्स भी देते हैं पहले साल में। तो हमारे तो कोर्सेज भी कम है, और हमारे बिट एंड पीसेस में टर्म वाइज डिवाइड है। आपने 2 सब्जेक्ट पढ़े, 2 क्लियर हो गया, 2 अगले पढ़ो, तो उनके पे प्रेशर कम होता है। सेकेंडली इनको अपॉर्चुनिटी मिलती है, अगर आप फाइनेंस के हैं, आप उनको फाइनेंस का कोई मॉड्यूल कोई भी ऑनलाइन और पढ़ाना चाहते हैं, कि और स्किल्स कराना चाहते हैं उसी यूनिवर्सिटी जिसको आपने बेंच मार्क किया है कि बच्चे को भिजवाना है, उनके ऑनलाइन काफी कोर्सेज सर्टिफिकेशन मिलते हैं, आप उनको वो करवा सकते हैं, विच आर वेल क्रेडिट टू देम। तो बच्चे का, और तीसरे नंबर पे क्या होता है कि एक एक बड़ा, आपको पता है इट्स नॉट ईजी कि आप जब हर कोई बंदा वेस्टर्न कंट्रीज में बच्चों को नहीं पढ़ा सकते, इट्स कॉस्टली। ये जो आपको यहाँ पे एक फेज मिलता है जिसमें बच्चे का आपको कॉस्ट सेविंग मिलती है, यू कैन ऑलवेज यूज दिस फॉर देयर मोर करियर इन यूनिवर्सिटी अब्रॉड। सो आई थिंक दिस इज द वन ऑफ फ्यू रीजंस जिसकी वजह से अर्ली अर्निंग, अर्ली स्टडिंग, और अगर वो गिफ्टेड है, वो करना चाहता है, व्हाई नॉट ही कैन कंप्लीट एंड फॉलोइंग दिस ऑल, और आपके आपसे वो सीखे फाइनेंस भी, बजाय के आप उसको कहेंगे बस जाओ। Fair enough, sir. Sir, one last question from my I'm side giving you one regarding this example. reality. My son is in grade 9. He's doing it from my school, and he's earning about $1,500 per month. 13 साल के हैं वो, and he's doing his all on. अब उसको बिजनेस तो खुद बखुद समझ में आ गया। This is a real business Sir. studies. सही सही सर, रिगार्डिंग द फैकल्टी द टीचर्स, सी वन ऑफ द फियर एज अ पेरेंट आई हैव कि आपकी प्रोफाइल्स जो टीचर्स की प्रोफाइल है या फैकल्टी की प्रोफाइल है दैट इज नॉट शेयर्ड ऑन योर वेबसाइट. सो वी आई एम हैविंग अ फियर दैट आई विल इनरोल माय किड. तो मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक आपके पास पार्ट टाइम टाइप ऑफ स्टाफ जो इवनिंग के लोग हैं वो कुछ डेफिनेटली और जगहों पे भी पढ़ा रहे होंगे या काम कर रहे होंगे साथ में, वो लेते हैं क्लासेस. सो इस बात की किस तरह से आप पेरेंट्स को कंफर्ट देंगे, द टीचर हु विल स्टार्ट द सब्जेक्ट्स फ्रॉम द टर्म ही आर शी विल बी कंटिन्यूइंग फॉर द फुल टर्म. मैंने जनरली दिस इज वन ऑफ द फियर पेरेंट्स को होता है कि वो एक दिन एक टीचर से पढ़ रहे होते हैं, अगले दिन दिस टीचर डिसअपीयर्ड समहाउ तो नया टीचर उस क्लास को लेके चलता है. तो इस कंसर्न को थोड़ा सा अगर आप एड्रेस कर दें तो. दिस इज वेरी एक्सेलेंट क्वेश्चन। और हमने जब अपने टीचर सिलेक्शन की, अल्हम्दुलिल्लाह, सो वी गॉन थ्रू एटलीस्ट एक टीचर को सिलेक्शन करते हुए हमने कुछ 30 इंटरव्यूज किए। वी डोंट टेक एनी टीचर जो कैम्ब्रिज सर्टिफाइड ना हो, नंबर वन, जिसके पास 10 साल का एक्सपीरियंस ना हो, नंबर थ्री, जिसके पास इंग्लिश का बैंड 7 से कम हो, वी डोंट हायर दैट टीचर्स। और जो एक्सपर्ट टीचर्स होते हैं, यू आर राइट, वो उनका एक अपना एक स्केड्यूल होता है, वी नीड टू फॉलो। हमारे पास ऐसे टीचर्स हैं, लेकिन हम किसी भी टीचर्स के साथ 1 ईयर से लेस कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते, सो दे हैव टू गो विद 1 ईयर कॉन्ट्रैक्ट विद अस। सो आवर टीचर्स आर रिटेंशन, इवन वी आर पेइंग देम इन वेकेशंस आल्सो, वी डोंट केयर। हमारे साथ कोई भी टीचर 1 साल से कम नहीं होता, ताकि पूरा सेशन हमारा कंप्लीट हो। Sir, if this is the case, then everything you mentioned is excellent. And then why don't you share their profiles on your website? That will be an add-on advantage. That's a very valid point. We definitely will work on that, and I think it's a good point. And secondly, you know, there is some professional job ethics in teachers also, and we are working on those ethical rules too. Once we are finalized, we definitely start sharing those profiles. So you will find in upcoming before August. Okay, great. Sir, one last question, very quick. Sure. What are the languages you guys are offering? I saw German language. Other than that, are German, I mean, what are the languages you guys are offering at this point of time? At the moment, we are focusing on the German languages, yet we don't have any enrollment. This was one of the requirement that we are thinking. It's very clarity, you know, that in countries like UK and Australia and Canada, education is quite expensive. But Yeah. Germany and France and those Spain countries, education is quite affordable. So we were thinking that we'll offer one of those languages students should have, and if instead of going to the high universities in those countries, they can always go to the affordable countries. And this is the reason behind it. And we definitely
try to engage our student one of their language too. So this is at the Sir, moment. one of the options, sorry to interrupt you, one of the option I am thinking also is the Germany, because the education is free over there. So Exactly. that's why I want my kids, regardless that in future, in next down the line 2 3 years, they are going to go to Germany or not, but it's always a good idea to have an additional advantage. So you are saying that you guys are offering German language at this moment, right? But Okay, fine. unfortunately, there is no enrollment at that stage. No one showed the interest. We are going to educate and advertise to the students that why they should take the German language. Because the German language, as you know, you are as a parent, are much aware of that. If this will give an advantage when you try to study in German, where there is university education approximately public free. On private limits, it's not expensive too. So parents can afford. So this is what we are going to advertise. Okay, so I'll be in touch with you offline, getting some more information about German language. Thank you very much, sir. Thanks. Thank you very much. Any other question? I have a chat question too. And any other question, please? Sir, I want to ask about pre-IGCSEs. Jane. As you were explaining that students can reach to crash courses, right? तो हर क्रैश कोर्स करने के बाद जो एग्जाम्स हम देंगे, जो स्टूडेंट्स एग्जाम्स देंगे, वो उन सब के मार्क्स एक साथ इकट्ठे होके इट विल बी इक्विवेलेंट टू ओ लेवल्स, राइट? See, pre IGCSE or pre O level means that those students who are actually young enough or they don't have a much background of O levels to prepare them to be ready to join as a main O level program. So अभी मैं program खोल लेता हूँ आपके सामने so that you have an idea कि वो क्या program है. Give ओके me just one second. ओके ओके So I hope so it's available on the screen. यस ये एक बच्चा है वो 9 to 11 years old है. और ही वॉन्ट टू ठीक है ज्वाइन इट्स क्वाइट यंग टू ज्वाइन अवर प्रोग्राम जो हमारे मेन प्रोग्राम है 1 year 2 year 1.5 year हम एसेस करते हैं इस यस जन ही नीड्स सम हेल्प टू यू नो फर्स्ट हैव बैकग्राउंड और तो हम क्या करते हैं उसको हम जो कैम्ब्रिज के या एडेक्सल के कोई भी बोर्ड है उसके दो पोर्शन होते हैं एक पोर्शन कहलाता है कोर पोर्शन और एक पोर्शन कहलाता है एक्सटेंडेड पोर्शन सो हम उस बच्चे को कोर प्रोग्राम जो कोर्स का होता है वो हम उसको पढ़ा देते हैं और उसके दो इनटेक्स हैं लेट्स से एक बच्चा दिसंबर में आ गया तो जनवरी से लेके तकरीबन जून तक 6 महीने वो पढ़ता है 5 सब्जेक्ट्स उसके कोर सारे बेसिक पढ़ लेता है उसके एग्जाम्स ओबीएस खोल लेता है उसको असेस करता है अब वो रेडी हो गया ओके कि हमारे मेन प्रोग्राम को ज्वाइन कर ले एक बच्चा क्वाइट यंग है लेकिन हम उसको चाह रहे हैं कि वो कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़े तो हम उसको पूरे साल बढ़ाते हैं जो कि हमारा अगस्त से लेके अगले मई जून तक होता है वो पेपर्स में हम लोग खोल लेते हैं अच्छा पेपर के दो पैटर्न्स होते हैं कि हमारे जो एग्जाम्स चल रहे होते हैं उसके वीकली क्विजेस और मंथली असेसमेंट्स होती हैं फर्स्ट टर्म खत्म हो जाती है जनवरी में उसके बाद उनके पास पेपर्स होते हैं दोनों बैचेस के लिए और फिर लास्ट में होते हैं दोनों टर्म के रिजल्ट्स मिला के हम उनको बताते हैं कि ये अब आपका प्री हो गया लेकिन जो ओ लेवल्स के एग्जाम्स होते हैं वो हम नहीं लेते वो ब्रिटिश काउंसिल के थ्रू होते हैं और ब्रिटिश काउंसिल ही रिजल्ट देते हैं आपको जो डायरेक्टली कैम्ब्रिज से सर्टिफिकेट पेरेंट्स के पास आते हैं ओके थैंक यू एंड इफ अ स्टूडेंट इज ओपनिंग फॉर बिजनेस स्टडीज तो वो क्या करे? टू ज्वाइन आवर बिजनेस प्रोग्राम दैट्स इट ही जस्ट पुट द एनरोलमेंट एंड वी विल मेक श्योर दैट ही इज अ पार्ट ऑफ As many of the inquiries coming from two more parents, and we don't have any issue. The moment we have 3 to 4 entries, at this stage, we'd rather trying to provide a solution instead of making it a business. We got the people inquiring more than 3 to 4 students. We definitely start the program, even non-loss, non-profit. That's fine. They can join. ओके तो ब्रिटिश करिकुलम ही फॉलो होगा वहीं पे वही एग्जाम्स लेंगे नॉट द ओवीएस राइट कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी कैम्ब्रिज जी, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी असेसमेंट जो बोर्ड है सी आई ए कहा जाता है उसको वही एग्जाम लेता है ब्रिटिश काउंसिल उसको कंडक्ट करवाती है ब्रिटिश काउंसिल के सेंटर्स में होता है या वो खुद कोई स्कूल या कोई जगह आपको बता दें कि दिस इज अ सेंटर आप वहाँ जाकर एग्जाम दें और ब्रिटिश काउंसिल लेती है एग्जाम्स ओके थैंक यू दिस वाज वेरी हेल्पफुल थैंक यू सो मच यू वेलकम एनी अदर क्वेश्चन प्लीज अलैक्म अच्छा वन मेरे बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर तो मुझे इससे पहले वो समीर साहब और एक अली साहब थे माशाल्लाह उन्होंने काफ़ी सारे मुनासिब क्वेश्चन किए तो जवाब तो मुझे मिल गए हैं एक दो चीज़ें मैं दोबारा रिकैप कर दूं कि ज़्यादा से ज़्यादा का वक्त तो नहीं है सॉरी ओ लेवल के लिए यानी जैसे आपके पास प्रोग्राम्स हैं एक साल रिक्वायरमेंट किया जाता है कि 3 सालों में पूरा कर लेना चाहिए ताकि आपके रिजल्ट्स को रिलेटेड वैलिड रहे ऐसे वेरी ऑल वेल वी रिकमेंड के 3 इसलिए हमने 2 साल के ब्रैकेट रखे हुए लेकिन
साल तक भी चले तो प्रॉब्लम नहीं, देयर इज नो लिमिट। एक दूसरा क्वेश्चन जो हमारे जैसे ओवरसीज लोगों के लिए है वो ये है कि हमारी जॉब्स चूंकि अनसर्टेन होती हैं, और मुझे अंदाजा है कि जब पाकिस्तान में फॉर ऑल दिस रिसेंटली आई हैव बीन रिसर्चिंग ऑन दिस ए लेवल एंड ओ लेवल्स, तो पाकिस्तान में 3 एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं। जी तो इन केस आपने ए लेवल्स कर लिया है या फॉर वन रीजन और अदर अनफॉर्चुनेटली द लास्ट एग्जाम यू वर टेकिंग इन पाकिस्तान इटसेल्फ एंड नाउ इट बिकम्स 3 सब्जेक्ट्स टू बी इंक्लूडेड इन ओ लेवल्स, तो उस सूरत में कोई प्रॉब्लम है क्या कि मेरे बच्चा ए लेवल्स के पेपर्स के बाद 3 एडिशनल सब्जेक्ट्स दे रहा हो? एक्सेलेंट। सो बहुत से क्वेश्चन आपने किया। अगर आपके बच्चे ने ए लेवल ओ लेवल दोनों पाकिस्तान से बाहर किया है तो उनको कोई जरूरत नहीं करती। नहीं, से के लास्ट एक एग्जाम उनको अनफॉर्चुनेटली वहां जाके देना पड़ गया, और अब नाउ कंडीशन इम्प्लीमेंट्स के वो आईबीसीसी की जो रिक्वायरमेंट है कि 3 सब्जेक्ट्स आईबीसीसी, आगे होने चाहिए। अगर आप वेबसाइट पे जाएं वो मैं आपके सामने खोल देता हूँ, आईबीसीसी की रिक्वायरमेंट यही है कि अगर आप बाहर हैं तो फिर आपको करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर मैं बाहर से आपको करना पड़े तो फिर आपको करना पड़ेगा। मैं सिनेरियो दोबारा समझा देता हूँ। जी बच्चे ने ओ लेवल्स बाहर किया, फिर ए लेवल के भी एक सब्जेक्ट या तो बाहर दिया या वो ए एस जिसे आप कहते हैं वो दिए बाहर, और फॉर वन रीजन और अदर वो उनको पाकिस्तान शिफ्ट होना पड़ा, और लास्ट ए लेवल का पेपर उन्होंने पाकिस्तान में दिया, राइट? अब आईबीसीसी की कंडीशन कहती है कि 3 सब्जेक्ट्स आपको एडिशनल भी देने हैं, करने तो पड़े, क्या वो यूनिवर्सिटी कहाँ पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सिटी कहाँ पढ़ रहे हैं? अब तो अगर पाकिस्तान में ही पढ़ना है? वो पाकिस्तान में यूनिवर्सिटी पढ़ रहे हैं तो उनको वो तीनों पेपर देने पड़ेंगे, कोई ठीक है, तो और ये ए लेवल्स के बाद देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है? प्रॉब्लम नहीं। मैं अभी आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, वो आप किसी देखें ये किसी वक्त भी आप कर सकते हैं, इसमें कोई ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं। लेट मी शो यू वन थिंग हियर, हमारा जो 2 ईयर प्रोग्राम है, वी नो दैट वेरी वेल, दिस इज द ओनली स्कूल दैट इज रन बाय ओवरसीज पाकिस्तानी, फॉर द ओवरसीज पाकिस्तान एंड पाकिस्तान इन जनरल ऑल्सो। हम इस इन मसाइल को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, बिकॉज वी आर ऑपरेटिंग ओवरसीज ऑल्सो, हमें पता है। ये हमारा जो 2 ईयर प्रोग्राम है, हम कहते हैं कि पहले 5 सब्जेक्ट्स करो एंड डन, लास्ट टर्म के अंदर जो 4 टर्म है देन यू कैन गो विद योर उर्दू पाकिस्तान इस्लामिया स्टडीज ऑल्सो। इससे आपका वो जो फेयर है वो खत्म हो जाता है। एनी टाइम यू आर गोइंग बैक टू पाकिस्तान समवेयर एल्स यू विल नेवर हैव एनी इशू ऑन दैट। चलें, थैंक यू वेरी मच। अब दूसरा जो क्वेश्चन है वो ये है कि वो जो आपने बताया है एक या दो सब्जेक्ट्स लेके, और वो हम उसको सब्जेक्ट वाइज भी दे सकते हैं फीसेस, तो नॉर्मली एक ड्यूरेशन एक सब्जेक्ट के लिए जो आप बताते हैं वो 8 महीने का है, विच आई अंडरस्टूड रिसेंट इन डिस्कशंस। विल स्टार्ट इन अगस्त, अगस्त से जो अपेयर होता है, तो अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, अबाउट 9 months और मई जून एग्जाम 11 months हो जाते हैं पेपर डाल एग्जामिनेशन डाल के। हम लास्ट एग्जाम तक स्टूडेंट के साथ होते हैं ताकि उनको सपोर्ट रहे और वो अच्छा परफॉर्म करें। जैसे हमारा अभी जो ठीक बैच मई जून में अपेयर हो रहा है, उनकी सेकेंड टर्म स्टार्ट हो गई है एंड दे आर डूइंग पास पेपर्स, जो पिछले साल के पेपर्स हैं वो कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं, डेली क्विजेस कर रहे हैं, और वो टिल उनके एग्जाम 7 मई से स्टार्ट होंगे और तकरीबन 25 जून तक जाएंगे, तो उसमें मुख्तलिफ डेट्स में होते हैं। उनके साथ साथ टीचर रहेंगे, उनको थ्रू आउट उनको प्रोसेस करके रखेंगे। अच्छा, एक दूसरा सवाल इसी से रिलेटेड के जो पास पेपर्स होते हैं वो आप प्रोवाइड करेंगे या हमें कैम्ब्रिज से ऑनलाइन परचेज करने होते अवेलेबल हैं? है बुक्स, डिजिटल बुक्स अच्छा सारी की सारी ऑनलाइन अवेलेबल है, पापा ठीक कैम्ब्रिज है, डायनामिक पेपर्स, वो पास पेपर्स ऑनलाइन अवेलेबल है, कैम्ब्रिज की वेबसाइट पे भी अवेलेबल है, सो दैट्स नॉट एन इशू, वो तो ऑनलाइन अवेलेबल है। हम उनको लिंक शेयर कर देते हैं और पेपर शेयर कर देते हैं, प्रिंट करना चाहें प्रिंट कर लें, अगर आपके पास डिजिटल राइटिंग पैड है तो यू कैन ऑलवेज राइट विद डिजिटल राइटिंग पैड, दैट्स फाइन, वो तो आप उसमें कोई प्रॉब्लम, किताबें हम आपको दे देते हैं, यू वांट टू प्रिंट यू कैन गेट इट प्रिंट, एंड इफ यू वांट यू कैन ऑलवेज उसको आप डिजिटली भी यूज कर सकते हैं। वी रिकमेंड के बच्चे अपने हाथ से लेकिन एग्जाम इज रिटन, एग्जाम इज नॉट ऑन ऑन कंप्यूटर कंप्यूटर। चलें। अच्छा, एक और चीज जो मैंने इसी रिसर्च के दौरान समझी है, बट आई लाइक यू टू काइंडली आंसर टू इट। आप कुछ पेपर एडेक्सेल से और कुछ पेपर्स कैम्ब्रिज से दे सकते हैं, और सिमिलरली इट वुड बी इक्विवेलेंट टू ए लेवल्स एंड ओ लेवल्स, राइट? They are equivalent, no problem. ओके, थैंक यू वेरी मच। दोनों यूके के बोर्ड है ना, जैसे मैंने बताया कि अगर आप बोलें कि वो जैसे पाकिस्तान में मैट्रिक है और इस तरह करके मैंने पाकिस्तान और सिंध और लाहौर से किया हुआ है, तो यू विल ऑलवेज फाइंड देयर इक्विवेलेंट, और यूके वाले इसको एक्सेप्ट करते हैं दोनों हाथों से, नो प्रॉब्लम। नहीं, मगर पाकिस्तान में तो लाहौर के 4 पेपर्स और कराची के 4 पेपर्स एक्सेप्टेबल नहीं होते ना मैट्रिक एग्जाम बनाने उसको के पास नहीं लिए। दे पाया, लेकिन इंटरनेशनली ये दोनों बोर्ड्स अगर दो इसके किए और तीन इसके किए वो दे आर एक्सेप्टेबल, नो प्रॉब्लम।
Very well. Thank you. You're welcome, sir. I think chat me, there are two questions more. Let me see. Exams kisi ne pucha hai mujhse Gule Adam sahiba ne ke kya ye exam online ho gaya nahi. Exams are written. Exam written exams hote hain. They are not online. British Council mein written exams hote hain. I think a core question hai. So then we are moving. Kisi aur parents ko question hai to please feel free to ask. A practical ka maine question bata diya ki there will be ATP alternative practical, so I think it's good enough. Any more question, please? So otherwise, we'll be having a closing remarks. One more question, if you don't mind, please. Please. What I understand, these kids who are going to enroll in your school would be deal test private candidates. Exactly. Cambridge ke jitne bhi schools hain ya curriculum jo online hai, there are about 50 students, 50 schools online. उनके सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो प्राइवेट स्टूडेंट ही कंसीडर होते हैं। I have no problem with that. मुझे प्रॉब्लम ये है कि क्या कल को कंसल्टेड बिटवीन अस प्राइवेट एंड रेगुलर देयर इज नो प्रॉब्लम फॉर कैम्ब्रिज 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 वेल द क्वेश्चन इज के यही यही प्रॉब्लम है जो पूछना मैं चाह रहा हूँ कि यूनिवर्सिटीज को कोई प्रॉब्लम नहीं होती इस बात से कि आपने प्राइवेट पढ़ा है या किसी स्कूल से पढ़ा है No. Very well. Thank you. हमारे यहाँ पे बेसिकली कॉन्सेप्ट बाद में पहुंचा है अगर आप जस्ट डू अ सेल्फ रिसर्च इन यूके होम स्कूलिंग एंड प्राइवेट कैंडिडेट वहां तो बहुत कॉमन है और वहां पे बाय लॉ यू कैन डू एवरीथिंग और इसी तरह से अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज में जाएं तो वहां पे इट्स कंसीडर एज अ देयर इज नो प्रॉब्लम फॉर देम इट्स इक्वल सर्टिफिकेट इशूड बाय द सेम यूनिवर्सिटी सेम सेम बोर्ड अच्छा एक चीज और काइंडली अगर आप प्लीज क्योंकि कुछ गल्फ की कंट्रीज में जैसे सऊदी है या यूएई है यूएई नहीं मेरा ख्याल है सऊदी है वहां पर एक सिक्स सब्जेक्ट भी मांगते हैं पांच सब्जेक्ट्स के अलावा कोई ह्यूमैनिटेरियंस का या आर्ट्स का कोई सब्जेक्ट भी होना चाहिए तो क्या आपको ऐसी कोई रिक्वायरमेंट है या मैंने जो सुना है कि ऐसा है कुछ खाली मेरी इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट नहीं है बाकी गल्फ के अंदर हर कंट्री की अपनी एक रिक्वायरमेंट है लेकिन जब आप अपने ब्रिटिश काउंसिल के थ्रू जाएंगे यू डोंट केयर अबाउट देयर रिक्वायरमेंट बिकॉज आपसे वो आपके आप उस पर इम्प्लीमेंट ही नहीं होती आपके बच्चे ने अगर पाकिस्तान पढ़ना है या कहीं और पढ़ना है आप इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट दिखाएंगे दैट्स फाइन एंड देन यू आर गुड टू गो आपके लिए तो वो वेरी नहीं वरना तो क्योंकि आई नो दैट इन गल्फ के अंदर जो स्कूल्स और कॉलेजेस हैं दे आर हैविंग देयर ओन रेगुलेशंस वो सम टाइम प्राइवेट एजुकेशन ऑर्गेनाइज भी नहीं करते फॉर देम इट्स अ बिजनेस आल्सो अगर वो करते रहेंगे तो लोग क्यों करेंगे व्हाई दे शुड गो टू द स्कूल्स व्हिच आर हैविंग अ लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट in their country and who can business language so they make it a regulations and forcefully students should join their platforms and get their education so they are good to go I'm not saying they are bad they're regular we respect them and but overall it depends upon country to country your choice okay thank you sir you're welcome जी सर वो प्रैक्टिकल का एग्जाम का जो आपने बताया तो वो भी मतलब जो प्रैक्टिकल की जगह पे एग्जाम दिया जाएगा एज अ प्राइवेट कैंडिडेट तो वो पेपर होता है वो तैयारी प्रिपरेशन कौन करवाएगा मतलब आप लोग ही करवाएंगे हाँ मैंने बताया था कि प्रैक्टिकल एग्जाम होता ही नहीं उसे हम कहते हैं एटीपी अल्टरनेटिव यस वो उसका पेपर रिटन पेपर होता है वो उसकी तैयारी हम करवा रहे होते हैं और वो ब्रिटिश काउंसिल के अंदर ही रिटन एग्जाम होगा वहां पे प्रैक्टिकल रिक्वायरमेंट नहीं होती उसका एक ऑप्शन है एटीपी हम एटीपी जाएंगे हमारे बच्चे ओके ओके हाँ जी वही पूछ रही थी कि एटीपी आप ही करवाएंगे तैयारी करवाएंगे आपके बच्चे ने पढ़ना है और तैयारी हम मिलके कराएंगे क्योंकि नॉट पॉसिबल विदाउट पेरेंट्स सपोर्ट यस हमें मिलके करना होगा काम ओके ओके थैंक यू यू वेलकम एक सवाल ये कि ये ए लेवल या ओ लेवल एग्जाम्स के अंदर ए लेवल स्पेसिफिकली इसमें जो पेपर हैं ये ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड होते हैं या हैंड रिटन होंगे सारे ही हैंड रिटन पेपर्स होंगे कुछ जगहों पे सेंटर्स में ऑनलाइन की अवेलेबिलिटी है बट इट्स नॉट अवेलेबल एवरीवेयर सो आई कैन नॉट से के फुली ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम्स आर आल्सो बट आई एम नॉट श्योर कि विच सेंटर इज हैविंग बट मोस्टली 90% दे गोइंग हैंड रिटन पेपर्स ओके थैंक यू यू वेलकम अस्सलाम वालेकुम सर मुझे जहां तक समझ में आ रहा है जैसे बच्चा घर में तैयारी करता रहेगा ऑनलाइन फिर मतलब कि कोई आपकी फिजिकल इंस्टीट्यूट है वहां जाकर एग्जाम देना है जैसे अगर मैं एक कोर्स नहीं हर कंट्री के मुख्तलिफ शहरों के अंदर एक इदारा है उसका नाम है ब्रिटिश काउंसिल कराची में लाहौर में इस्लामाबाद में
पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में या वो खुद उनके ऑफिसेज हैं या उनके अप्रूव सेंटर्स हैं। जब आप गूगल करेंगे ब्रिटिश काउंसिल पाकिस्तान तो आपको उस पर उनके लोकेशन मिलेंगे, वहां पे रजिस्ट्रेशन होती है और वही एग्जाम के सेंटर्स बनाते हैं, हमारे किसी ऑफिस में नहीं। रजिस्ट्रेशन तो हम ऑनलाइन करेंगे ना, जैसे अभी फी पे करेंगे, देखेंगे बहुत कुछ उनकी सारी तो। रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन होती है लेकिन एग्जाम फिजिकली देना होता है जाकर। रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन होती है, आप फॉर्म वॉर्म सारे जमा करते हैं, उनके फीस वगैरह वहीं पर जमा करते हैं, ऑनलाइन हो जाती है, लेकिन एग्जाम यू हैव टू गो बाय फिजिकली। वो फिर साल में एक तो एग्जाम देना होता है या दो दफा एग्जाम होते हैं उसके? जी साल में दो दफा एग्जाम होते हैं, डिपेंड करता है विच कोर्स यू आर गोइंग, प्रोग्राम आप कौन सा जो है वो फॉलो कर रहे हैं। तो अगर आप मई जून में जाएंगे तो मई जून में वहाँ एक साल में एक दफा जाएंगे, अगर अक्टूबर नवंबर में जाएंगे तो एक ही दफा जाएंगे। आई बिलीव हर सर बार जब गवर्नमेंट के अप्रूव सेंटर्स होते हैं जाने की, वो कहते हैं लेट्स सी आप फॉर एग्जाम्पल ओकाडा से हेलो कहेंगे, ओकाडा के बेकन हाउस स्कूल जो है वो सेंटर है आपका, वहां जाके पेपर दे, दैट्स इट। तो आपको नियर बाय रिकमेंड करते हैं जो आपकी लोकेशन हो। वो हमें पहले डेट वगैरह बता देते हैं एग्जाम है या एग्जैक्टली नहीं। हाँ डेट शीट पहले आ जाती है, वो वेबसाइट पे अवेलेबल होती है, वो 4 से 5 महीने पहले अवेलेबल होती है, तो आपको पता होता है वंस यू रजिस्टर्ड दे विल। अगर एक एक सब्जेक्ट भी पढ़ रहा है तो उसका भी जाकर उसने पेपर एग्जाम वगैरह देना है। जी, एक पेपर का भी सर्टिफिकेट आता है। एग्जैक्टली, थैंक यू वेरी मच। सर एनी मोर क्वेश्चन प्लीज। जिनके एडमिशंस अब होंगे वो कब से स्टार्ट करेंगे अपनी क्लासेस? हमारे दो बैचेस जो हैं वो जनवरी में स्टार्ट हुए हैं, जो बच्चे अगर अभी ज्वाइन करना चाहेंगे तो हमारे बायोलॉजी इंग्लिश और केमिस्ट्री के बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, और बाकी जो बच्चे हैं वो हमारा प्री ओ लेवल का बैच ज्वाइन कर सकते हैं जो हम नया स्टार्ट करेंगे, जून तक चलेगा, और बाद में उनको प्रमोट करके अपने मेन बैच में अगस्त में उनको कन्वर्ट कर। अगर किसी ने 1.5 ईयर प्रोग्राम ज्वाइन करना है या फिर ओ लेवल्स फास्ट ट्रैक ज्वाइन करना है तो उनका बैच कब से स्टार्ट होगा? फास्ट ट्रैक का बैच हमारा कंटिन्यू रहता है, अब वी नीड टू असेस द स्टूडेंट्स, हम एज आई टोल्ड यू वी हैव ऑल सब्जेक्ट्स गोइंग ऑन, वी कैन पुट द स्टूडेंट्स इन वन ऑफ द बैच दैट दे कैन यू नो दे कैन बी पार्ट ऑफ द बैच इन रेगुलरली। आवर बैच इज स्टार्टिंग इन अगस्त, बट वी डोंट जॉइन नाउ, वी असेस देम, वी सी इफ दे कैन फिल अप द गैप्स और नॉट, दे कैन इफ दे कैन फिल अप द गैप्स दे कैन वर्क ऑन, दे कैन बी पार्ट ऑफ द मेन ग्रुप आल्सो। ओके थैंक यू सो मच। You're welcome. Any other question, please? I think alhamdulillah, I tried to address everyone. जो सवाल थे मैंने कोशिश की कि सबके जवाब मिल जाए। अगर कोई और क्वेश्चन है यू कैन ऑलवेज आस्क मी थ्रू व्हाट्सएप, हमारी वेबसाइट अवेलेबल है, स्टूडेंट्स के नाम, उनकी एज और जो प्लान जिसके लिए वो इवन एक कोर्स के लिए अगर वो पढ़ना चाहते हैं, वो आप प्लीज हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जो क्रिएट किया है हमें प्राइवेटली भी मैसेज करके बता दें, सो दैट कि दिस इस वीक में हम उनका प्रोग्राम जो है वो फाइनलाइज कर दें, वी कैन रिकमेंड ऑल द स्टूडेंट्स दे कैन वन बाय वन टू वर्क ऑन। विद दिस जजाकअल्लाह खैर, थैंक यू वेरी मच एवरीवन, और हम खुशामदीद कहेंगे तमाम बच्चों को जो हमारे इस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करेंगे, और इंशाल्लाह मिलके पाकिस्तान और वर्सेस पाकिस्तानियों को कामयाब बनाएंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अस्सलाम वालेकुम व बरकातहू। कौन से मैसेज?